Hello everyone. So in this video we are going to start the discussion of complex numbers exercise 1. So let's start with the first question. Question number 1 mein kya likha hua hai? That root of minus 2 into root of minus 3, this is equal to, so I think this we can write as root 2 into iota and then root 3 into iota, because we know that for any positive real number अगर हमारे पास माइनस ऑफ ए का रूट लिखा हुआ है तो वी कैन राइट दिस एज आयोटा टाइम्स रूट ए. दिस इज फॉर ए बिलोंगिंग टू एनी पॉजिटिव रियल नंबर. फाइन, दिस इज व्हाट वी कैन राइट. सो यूजिंग दैट सेम कॉन्सेप्ट आई हैव रिटन दिस. सो दिस इज इक्वल टू रूट सिक्स, रूट टू इंटू रूट थ्री इज रूट सिक्स इंटू आयोटा स्क्वायर. सो दिस शुड बी इक्वल टू माइनस रूट सिक्स. दिस इज माई आंसर. देन क्वेश्चन नंबर Question number 2 says, if n is a positive integer, then which of the following relation is false? Okay, so agar hum option 1 ko dekhenge, to it is written iota to the power of 4n is equal to 1. This is true, we know that. Agar hamare paas iota to the power of 4n plus 1 likha hua hai, to this will be equal to what? This will be equal to iota. If we have iota to the power of 4n plus 2, this will be equal to minus 1. And if we have iota to the power of 4n plus 3, this will be equal to minus iota. This is what we know. Now, अगर हम देखेंगे तो this iota to the power of 4n plus 3, इसी को हम लिख सकते हैं iota to the power of 4n minus 1, because 4n, sorry, this should be minus 1, 4n plus 3 and 4n minus 1 are same type of the numbers. So, this is nothing but equal to minus iota. और अगर हम option B को देखेंगे, it is written iota to the power of 4n minus 1 is equal to iota. So, that should be incorrect. I mean that relation is false. Okay, so therefore answer is option B. Then moving on to the third question, number 3. Question number 3 mein likha hua hai, if 1 plus iota upon 1 minus iota whole to the power of m is equal to 1, then the least integral value of m. Okay, so this is 1 plus iota upon 1 minus iota whole to the power of m, this is equal to 1. So, हम क्या करते हैं यहाँ पे इसको rationalize कर देते हैं. So, we can write this as 1 plus iota upon 1 minus iota into 1 plus iota upon 1 plus iota whole to the power of m. This is equal to 1. Now, यहाँ पे numerator में कितना आ जाएगा? This is 1 plus iota whole square और denominator में आएगा 1 minus iota square. Complete power m is equal to 1. Now, इसको simplify करोगे तो a plus b का whole square से आ जाएगा 1 plus 2 iota, then plus iota square divided by, iota square is minus 1, so minus minus plus हो जाएगा, so this is 2, whole power m, this is equal to 1. So, iota square is minus 1, तो 1 and minus 1 gets cancelled, so this is 2 iota by 2, whole power m, is equal to 1. So, 2 से 2 गया, मुझे मिल गया i की पावर m इज इक्वल टू 1. पूछा क्या है? लीस्ट इंटीग्रल वैल्यू ऑफ m. नाउ दिस इज वेरी इजी, हमें पता है कि i की पावर 4 इज इक्वल टू 1, सो देयरफॉर m इज इक्वल टू 4, दैट इज लीस्ट वैल्यू आई एम टॉकिंग अबाउट, बिकॉज वी नो दैट iota टू द पावर ऑफ 4 इज इक्वल टू 1, सो 4 शुड बी द आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4. क्वेश्चन नंबर 4 सेज 1 plus iota square plus iota to the power of 4 up to iota to the power of 2n is, okay, so this is 1 plus iota square plus iota to the power of 4 plus iota to the power of 6 and so on up to iota to the power of 2n. I think we can see this. This is a GP up to 2n terms. In fact, 2n No, it should be up to n terms, क्योंकि हम देख सकते हैं यहाँ पे this is nothing but summation of iota to the power of 2 r, let's say, where r goes from 0 to n, sorry, 2n. So, in fact, it should be only n. ठीक है, so n plus 1 terms. So, using the GP formula, हम इसको क्या लिख सकते हैं? ये तो, I'll remove this. सो जी पी का फॉर्मूला लिख सकते हैं हम इसको. चलो वन को ऐसे रख दिया मैंने. अब आई स्क्वायर से आयोटा स्क्वायर प्लस आयोटा टू द पावर ऑफ 4 अप टू आयोटा टू द पावर ऑफ 2n, तो यहाँ तो मैं बोल सकता हूँ देर आर
हाउ मेनी टर्म्स देर आर टोटल एन टर्म्स, ठीक है. सो सम टू एन टर्म्स का फॉर्मूला दैट इज ए, दैट इज आयोटा स्क्वायर इन टू, क्या होता है, वन माइनस आर टू द पावर ऑफ एन, सो आयोटा स्क्वायर टू द पावर ऑफ एन, टोटल नंबर ऑफ टर्म्स डिवाइडेड बाय, दिस इज वन माइनस आयोटा स्क्वायर, दैट इज वन माइनस आर. सो दिस विल बी इक्वल टू, किसकी इक्वल आएगा, दिस इज वन प्लस आयोटा स्क्वायर इज माइनस वन इन टू, दिस इज माइनस वन, सो वन माइनस माइनस वन टू द पावर ऑफ एन अपॉन, दिस इज टू, सो दिस सिंप्लीफाइज टू वन माइनस वन माइनस माइनस वन होल टू द पावर ऑफ एन डिवाइडेड बाय टू, फाइन. सो नाउ वी कैन सी दैट कि हम यहाँ से वेदर दिस इज पॉजिटिव नेगेटिव या जीरो नहीं कमेंट कर सकते बिकॉज इट डिपेंड्स अपॉन एन, ठीक है. तो हम इसको केस में बना के लिख सकते दैट मान लेते कि इफ एन इज लेट से ऑड, तो अगर एन ऑड है तो दिस एक्सप्रेशन चेंजेस टू वन माइनस वन माइनस माइनस वन की पावर एनी ऑड नंबर दैट इज गोइंग टू बी माइनस वन, सो दिस इज माइनस वन होल डिवाइडेड बाई टू, सो दिस इज इक्वल टू वन माइनस दिस विल बी टू बाई टू इज वन, दिस इज इक्वल टू जीरो. तो अगर एन ऑड है तो दिस इज गोइंग टू बी जीरो, और अगर मान लेते एन इवन हो जाए तो एन इवन हो जाएगा, सो दिस विल बी इक्वल टू वन माइनस ऑफ वन माइनस माइनस वन टू द पावर ऑफ एन इवन नंबर, सो प्लस वन ही आएगा, सो दिस इज वन बाई टू. तो देख सकते हैं दिस इज इक्वल टू वन, सो अगर एन इवन है तो वन के इक्वल एंड एन ऑड है तो इट इज इक्वल टू जीरो, सो देयरफॉर आर आंसर शुड बी कैनॉट बी डिटरमाइंड, पॉजिटिव नेगेटिव और जीरो हम नहीं बोल सकते, सो दैट इज द आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर फाइव. क्वेश्चन नंबर फाइव सेज इफ आयोटा स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस वन देन द वैल्यू ऑफ समेशन आयोटा टू द पावर ऑफ एन वेयर एन गोज फ्रॉम वन टू टू हंड्रेड. आई थिंक दिस शुड बी ईजी बिकॉज हमें पता है कि अगर हम सम ऑफ एनी फोर कॉन्जिक्यूटिव पावर्स ऑफ आयोटा लिखेंगे तो दैट इज इक्वल टू जीरो, राइट. सो मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे द प्रॉपर्टी वी नो इज दैट आयोटा टू द पावर ऑफ एन प्लस आयोटा टू द पावर ऑफ एन प्लस वन प्लस आयोटा टू द पावर ऑफ एन प्लस टू प्लस आयोटा टू द पावर ऑफ एन प्लस थ्री दिस इज ऑलवेज इक्वल टू जीरो फॉर एन बींग एनी इंटीजर, ठीक है. सो यूजिंग दैट अगर हम इसको समेशन को ओपन अप करेंगे तो वी कैन सी दैट फोर फोर का पेयर्स बन जाएगा आयोटा टू द पावर ऑफ एन, चलो आयोटा एक पावर एन लिखने से अच्छा वी राइट इट एज वन प्लस आयोटा स्क्वायर प्लस आयोटा क्यूब प्लस आयोटा टू द पावर ऑफ फोर देन फाइव एंड सो ऑन, इस तरह से दिस इज अप टू आयोटा टू द पावर ऑफ 200. नाउ यूजिंग दिस प्रॉपर्टी अगर मैं एन इक्वल टू वन रखूंगा तो आयोटा प्लस आयोटा टू द पावर ऑफ वन आयोटा स्क्वायर बेसिकली फिर आयोटा क्यूब एंड आयोटा टू द पावर ऑफ फोर दिस इज गोइंग टू बी इक्वल टू जीरो, तो हमें दिख रहा है यहाँ पे दिस इज इक्वल टू जीरो. ऐसे फोर फोर के पेयर्स बनेंगे सो एवरीथिंग विल बी जीरो, ठीक है. 50 पेयर्स बनेंगे फोर फोर के एंड एवरी पेयर विल बी इक्वल टू जीरो यूजिंग दिस प्रॉपर्टी, सो फाइनल आंसर इज जीरो. देन क्वेश्चन नंबर सिक्स, इट सेज द वैल्यू ऑफ आयोटा टू द पावर ऑफ एन. आई थिंक अभी हमने ऊपर ही प्रॉपर्टी लिखा था ये आयोटा टू द पावर ऑफ एन, दिस इज अ प्रॉपर्टी प्लस आयोटा टू द पावर ऑफ एन प्लस टू प्लस आयोटा टू द पावर ऑफ एन प्लस थ्री, इसकी वैल्यू पूछिए वेर एन बिलोंग्स टू एनी नेचुरल नंबर, ठीक है. तो इसको हम प्रूव कर सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से आयोटा की पावर एन को कॉमन ले लिया तो दिस इज वन देन प्लस आयोटा देन यहाँ पे आ जाएगा आयोटा स्क्वायर देन यहाँ पे आ जाएगा आयोटा क्यूब, सो दिस इज आयोटा टू द पावर ऑफ एन इंटू वन प्लस आयोटा, आयोटा स्क्वायर इज माइनस वन, आयोटा क्यूब इज माइनस आयोटा. तो दिख रहा है तुम्हें कि ये ब्रैकेट जीरो हो रहा है, सो जीरो इज माई आंसर. देन क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या लिखा हुआ है, वन प्लस आयोटा होल टू द पावर ऑफ टेन, राइट. सो इसको हम लिख सकते हैं दिस इज इक्वल टू वॉट ये पूछा हुआ है, तो वी कैन राइट दिस एज वन प्लस आयोटा होल टू द पावर ऑफ टू एंड होल पावर फाइव. सो दिस वी कैन एक्सपांड नाउ ए प्लस बी का होल स्क्वायर यूज करके, सो दिस इज वन प्लस टू आयोटा प्लस आयोटा स्क्वायर होल पावर फाइव. नाउ आयोटा स्क्वायर इज माइनस वन प्लस वन माइनस वन कैंसिल, सो दिस इज टू आयोटा होल टू द पावर ऑफ फाइव, टू टू द पावर ऑफ फाइव
into iota to the power of 5. Now 2 to the power of 5 is 32, and iota to the power of 5 will be equal to iota. Iota to the power of 4 into iota likh lo, iota to the power of 4 is 1. So this is the required answer. Then question number 8. Question number 8 says, the smallest positive integer n for which 1 plus iota whole to the power of 2n is equal to 1 minus iota whole to the power of 2n. Okay, so isko hum likh lete, 1 plus iota square whole power n. This is 1 minus iota whole square power n. Fine. So yahan se kitna milega hame, 1 plus 2 iota plus iota square whole power n. This is equals to 1 minus 2 iota plus iota square whole power n. So this implies kitna aega, iota square is minus 1, to yahan bachega 2 iota whole to the power of n. This is equal to minus 2 iota whole to the power of n, because again 1 and yeah, iota square minus 1, so 1 minus 1 is 0. To yahan se hame kya mil raha hai, we can see that we can write this as 2 iota whole to the power of n is equal to minus 1 whole to the power of n into 2 iota whole to the power of n. So this I can cancel. So we have something like 1 equal to minus 1 whole to the power of n. So yahan se hum dekh sakte, what is the smallest possible value of n for which this is possible. So that is nothing but n equal to 2, because 1 minus 1 ka square karenge to we'll get 1. So this is my answer. Then question number 9. Question number 9 says, 1 upon 1 minus 2 iota, then plus 3 upon 1 plus iota into 3 plus 4 iota upon 2 minus 4 iota. इसको हमें simplify करना है. So I think this should not be very difficult. इसको simplify करने के लिए पहले first bracket को solve कर लेते हैं. So first bracket में the LCM would be 1 minus 2 iota into 1 plus iota. In the numerator this would be 1 plus iota plus 3 into 1 minus 2 iota into 3 plus 4 iota upon 2 minus 4 iota. So this implies 1 plus 3 into 1 is 3, so 3 plus 1 is 4. Then iota minus 6 iota is minus 5 iota whole divided by, इसको सिंप्लीफाई करो, the two brackets has to be multiplied. So I think इसको हम इजीली ऐसे सॉल्व कर सकते कि this is 1, then इसको लिख लिया 3 plus 4 iota, right? डिनोमिनेटर में देखो, यहाँ से अगर मैंने 2 कॉमन लिया तो ये 1 minus 2 iota as it is, then 1 plus iota, and 2 minus iota में से अगर मैंने 2 कॉमन ले लिया तो this is 1 minus 2 iota, ठीक है? इसको सिंप्लीफाई करना है अभी. So न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई कर दिया 12 प्लस 16 आयोटा माइनस 15 आयोटा माइनस 20 आयोटा स्क्वायर डिवाइडेड बाय, यहाँ से आ जाएगा 2, तो यहाँ लिखा हुआ है, देन 1 माइनस 2 आयोटा स्क्वायर इज 1 माइनस 4 आयोटा, देन प्लस 4 आयोटा स्क्वायर इंटू 1 प्लस आयोटा. तो दिस गिव्स मी 12, 16 माइनस 15 इज 1 प्लस आयोटा, एंड दिस इज iota square is minus 1, तो यह आ जाएगा plus 20 whole divided by. Hopefully I am doing it right. Let me check. हाँ, अभी तक तो सही लग रहा है. So this is 2 into iota square is again minus 1, so this is minus 4 iota, and 1 minus 4 is minus 3. तो I think मुझे multiply नहीं करना चाहिए था, तो इजीली सॉल्व हो जाता, तो कोई बात नहीं, नहीं करते मल्टीप्लाई. रिमूव 4 माइनस 5 आयोटा, 3 प्लस 4 आयोटा, एंड दिस इज 4 माइनस 5 आयोटा इंटू 3 प्लस 4 आयोटा, ठीक है? तो आगे सिंप्लीफिकेशन करेंगे तो क्या मिलेगा, 4 माइनस 5 आयोटा into 3 plus 4 iota upon, यहाँ से minus n को common लिया तो minus 2 आ गया,
दिस इज 4 iota प्लस 3 into 1 plus iota, ये कैंसिल हो गया। ठीक है, अब सिंपल सा काम करो कि यहाँ पे मल्टीप्लाई करो 1 minus iota से और डिवाइड कर दो 1 minus iota से। सो दिस इज 4 minus 5 iota इंटू, चलो डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके लिख लेते हैं अभी, ये ब्रैकेट दैट इज 4 minus 5 iota, इससे मल्टीप्लाई करना है। सो 4 minus 4 iota माइनस 5 iota एंड देन माइनस माइनस प्लस 5 iota स्क्वायर डिवाइडेड बाय माइनस 2 into 1 plus iota into 1 minus iota, दैट इज 1 minus iota स्क्वायर। सो दिस इज इक्वल टू 4, और यहाँ पे आयोटा स्क्वायर को माइनस 1, 4 minus 5 is -1, और यहाँ पे आ जाएगा माइनस 9 iota अपॉन माइनस 2 into, दिस इज 2। सो फाइनली वी गेट, माइनस n को ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे तो 1 plus 9 iota अपॉन 4, सो दिस इज 1/4 plus 9 iota/4। आई थिंक मैंने कुछ ज़्यादा ही टाइम लगा दिया इसमें, एनी वेज सो क्वेश्चन नंबर 9 हो गया। फिर लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 10 सेज एडिटिव इनवर्स ऑफ, तो एडिटिव इनवर्स का मतलब समझ में आना चाहिए कि अगर हमें इसमें क्या ऐड करना चाहिए ताकि इसका एडिशन जीरो हो जाए। सो करस्पॉन्डिंग टू 1, मुझे माइनस 1 को ऐड करना चाहिए, फाइन, एंड माइनस आयोटा के करस्पॉन्डिंग आई शुड ऐड प्लस आयोटा, सो दिस इज द नंबर आई शुड ऐड, तो ये एडिटिव इनवर्स हो जाएगा। ठीक है, सो दिस इज इक्वल टू 0, दैट इज वाई दिस शुड बी माई आंसर, दैट इज माइनस 1 प्लस आयोटा, लिख लेते दिस इज द आंसर। देन क्वेश्चन नंबर 11, रियल पार्ट ऑफ 1 प्लस आयोटा का होल स्क्वायर अपॉन 3 minus iota, ओके, रियल पार्ट ऑफ 1 प्लस आयोटा होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय 3 minus iota, ओके। सो इसको अगेन सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, सो रियल पार्ट ऑफ 1 प्लस आयोटा स्क्वायर को सिंप्लीफाई करके लिख लेते हैं, दैट इज 1 प्लस 2 आयोटा प्लस आयोटा स्क्वायर, ठीक है, वो माइनस 1 होके कैंसिल आउट हो जाएगा 3 minus iota, और यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं 3 प्लस आयोटा अपॉन 3 माइनस आयोटा से। सो आई थिंक बाय डूइंग दिस, दिस इज नथिंग बट रियल पार्ट ऑफ, ये आयोटा स्क्वायर इज माइनस 1, तो 1 माइनस 1 कैंसिल आउट, सो दिस इज 2 iota इंटू 3 plus iota, तो दिस इज 6 iota, देन प्लस 2 iota स्क्वायर डिवाइडेड बाई 3 स्क्वायर माइनस आयोटा का स्क्वायर, और यहाँ प्लस होना चाहिए था। सो दिस इज रियल पार्ट ऑफ 6 iota माइनस 2 डिवाइडेड बाई 9, और आयोटा स्क्वायर इज माइनस 1, तो ये हो जाएगा प्लस 10, सो दिस इज रियल पार्ट ऑफ माइनस 2/10 विच इज -1/5 प्लस 3/5 iota, तो अभी दिख रहा है रियल पार्ट कितना है, -1/5, सो दिस इज इक्वल टू -1/5 विच शुड बी माई आंसर। हमेशा जो डिनोमिनेटर में कॉम्प्लेक्स नंबर है उसको हम कन्वर्ट कर देंगे बाय मल्टीप्लाइंग, रैशनलाइजेशन वाला प्रोसेस। देन क्वेश्चन नंबर 12, इफ 1 minus iota इंटू एक्स प्लस 1 plus iota इंटू वाई इज इक्वल टू 1 minus 3 iota, देन एक्स कॉमा वाई इज, तो 1 minus iota इंटू एक्स प्लस 1 plus iota इंटू वाई, दिस इज इक्वल टू 1 minus 3 iota। नाउ कलेक्ट द रियल पार्ट, तो एक्स प्लस वाई इज द रियल पार्ट, ठीक है, फिर यहाँ से इमेजिनरी पार्ट कन्वर्ट करेंगे, कलेक्ट करेंगे, तो दिस इज वाई माइनस एक्स इंटू आयोटा, दिस इज इक्वल टू 1 minus 3 iota। नाउ फॉर टू कॉम्प्लेक्स नंबर्स टू बी इक्वल क्या होना चाहिए, द रियल पार्ट शुड बी इक्वल एंड द इमेजिनरी पार्ट, सो एक्स प्लस वाई शुड बी इक्वल टू 3 एंड y माइनस एक्स शुड बी इक्वल टू -3, ठीक है, ध्यान रखो राइट हैंड साइड में इट्स माइनस, ये माइनस, दोनों को ऐड कर दो, सो दिस 1 दिस इज 2, सो 1 प्लस 2 इम्प्लाइज, मैंने रियल पार्ट एंड इमेजिनरी पार्ट को कंपेयर किया, सो एक्स प्लस वाई प्लस वाई माइनस 3, सो दिस इज 2y इज इक्वल टू 0 विच इम्प्लाइज y इक्वल टू 0, आई थिंक कुछ तो गड़बड़ की है मैंने, अच्छा दिस इज नॉट 3 दिस इज 1, दिस इज 1, सो यहाँ आ जाएगा 2y इज इक्वल टू 1 माइनस 3 इज माइनस 2, सो y इज इक्वल टू -1,
और वाई माइनस वन आ गया, तो इक्वेशन वन से मुझे एक्स मिल जाएगा, दैट इज टू. सो देयरफॉर आई कैन से दैट एक्स कॉमा वाई इज इक्वल टू टू कॉमा माइनस वन. दिस इज द आंसर. देन क्वेश्चन नंबर 13. 13 सेज ए प्लस आयोटा बी इज ग्रेटर देन सी प्लस आयोटा डी कैन बी एक्सप्लेन्ड ओनली वेन. तो हमें पता है हम कॉम्प्लेक्स नंबर्स को कंपेयर नहीं कर सकते. वी कैनॉट राइट सच अ रिलेशन. किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर्स को हम कंपेयर नहीं कर सकते कि कौन किससे बड़ा है. तो ये रिलेशन तभी वैलिड होगा जब इसका जो कॉम्प्लेक्स पार्ट है, जो इमेजिनरी पार्ट है, वो जीरो हो जाए. सो फॉर दिस टू बी वैलिड आई कैन डायरेक्टली से दैट कि बी एंड डी शुड बी इक्वल टू जीरो. बी शुड बी इक्वल टू जीरो एंड डी इक्वल टू जीरो, तभी ये वैलिड होगा. दिस इज द आंसर. क्वेश्चन नंबर 14. इफ पी प्लस आयोटा होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2p माइनस आयोटा, दिस इज इक्वल टू म्यू प्लस आयोटा टाइम्स ऑफ लैम्बडा. फाइन. सो मुझे क्या निकालना है? म्यू स्क्वायर प्लस लैम्बडा स्क्वायर. श्योर. तो लेफ्ट हैंड साइड में आई नीड टू सिंप्लीफाई टू कन्वर्ट दिस इनटू म्यू प्लस आयोटा लैम्बडा. तो उसके लिए क्या करेंगे कि सबसे पहले तो ऊपर को एक्सपांड कर लिया, पी स्क्वायर प्लस 2p आयोटा, देन आयोटा स्क्वायर इज माइनस वन. मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ अभी, एंड दिस इज 2p माइनस आयोटा, और इसको मल्टीप्लाई कर दिया 2p प्लस आयोटा से एंड डिवाइड कर दिया 2p प्लस आयोटा से. दिस इज इक्वल्स टू म्यू प्लस आयोटा लैम्बडा. ठीक है. नाउ लेट्स सॉल्व दिस फर्दर. तो ब्रैकेट्स को मल्टीप्लाई करो. सो पी स्क्वायर इंटू 2p दैट इज गोइंग टू बी 2p क्यूब. इनफैक्ट पी स्क्वायर माइनस वन को मल्टीप्लाई कर देते हैं. ठीक है. पी स्क्वायर माइनस वन इज द रियल पार्ट. तो पी स्क्वायर माइनस वन इंटू 2p. फाइन. देन सो दिस विल बी पी स्क्वायर माइनस वन इंटू 2p. देन आ जाएगा प्लस पी स्क्वायर माइनस वन इंटू आयोटा, और यहाँ से आएगा प्लस 2p आयोटा इंटू 2p एंड प्लस 2p आयोटा इंटू आयोटा होल डिवाइडेड बाय दिस इज नथिंग बट 4p स्क्वायर माइनस आयोटा स्क्वायर विच इज प्लस वन. राइट. दिस इज इक्वल टू म्यू प्लस आयोटा लैम्बडा. सो अगेन जस्ट अ कैलकुलेशन. अब रियल पार्ट्स को कलेक्ट करेंगे तो यहाँ से आएगा 2p क्यूब माइनस 2p. यहाँ से दिस इज इमेजिनरी. यहाँ पे रियल पार्ट आएगा बिकॉज आयोटा स्क्वायर इज माइनस वन. सो माइनस 2p देन प्लस पी स्क्वायर माइनस वन एंड प्लस 4p स्क्वायर इंटू आयोटा डिवाइडेड बाय 4p स्क्वायर प्लस वन एंड डिवाइडेड बाय 4p स्क्वायर प्लस वन. दिस इज इक्वल टू म्यू प्लस आयोटा लैम्बडा. सो फाइनली क्या मिल रहा है हमें? दिस इज 2p क्यूब माइनस 4p. तो यहाँ से p तो कॉमन ले सकते हैं एंड 2 को भी ले लिया. सो दिस इज p स्क्वायर माइनस 2 डिवाइडेड बाय 4p स्क्वायर प्लस 1 प्लस दिस इज 5p स्क्वायर माइनस 1 अपॉन 4p स्क्वायर प्लस 1. आई होप मैंने कैलकुलेशन सही किया है. निकालना क्या है हमें? म्यू स्क्वायर प्लस लैम्बडा स्क्वायर. तो म्यू दिख रहा है हमें, दिस इज म्यू एंड दिस इज लैम्बडा. ज़्यादा कैलकुलेशन हो गई है. एनीवेज, सो अगर मैं यहाँ पे म्यू स्क्वायर प्लस लैम्बडा स्क्वायर को लिखूँ तो दैट इज गोइंग टू बी इक्वल टू 2p इंटू पी स्क्वायर माइनस 2 स्क्वायर. यहाँ पे आ जाएगा 4p स्क्वायर देन प्लस 5p स्क्वायर माइनस 1 होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4p स्क्वायर प्लस 1 का होल स्क्वायर. सो सिंप्लीफाई करकेंगे तो मिलेगा 4p स्क्वायर इंटू पी टू द पावर ऑफ 4 माइनस 2p स्क्वायर प्लस 1
then plus 5, sorry, 25 p to the power of 4 minus 10 p square plus 1. Four p square plus 1 upon whole square. Fine. So finally, the calculation. 4p to the power of 6 minus 8p to the power of 4 plus 4p square, then plus 25p to the power of 4 minus 10p square plus 1. बहुत कुछ गड़बड़ हो गई इसमें, देखना पड़ेगा. Right. So anyways, what is the mistake I'll identify? Just so yes, one mistake I could identify is कि मैंने यहाँ पे 1 लिख लिया था, माइनस 1, इट हैज़ टू बी माइनस 2, ठीक है. सो दिस हैज़ टू बी 4, दिस हैज़ टू बी 4. सो यहाँ पे आ जाएगा 4 इंटू पी टू द पावर ऑफ 6 माइनस 16 पी टू द पावर ऑफ 4, देन दिस हैज़ टू बी अगेन 16 पी स्क्वायर. फाइन. देन 25 पी टू द पावर ऑफ 4 माइनस 10 पी स्क्वायर प्लस 1, दिस इज करेक्ट. नाउ अगर हम ऑप्शन को देखेंगे, इसको फिर से थोड़ा मैनिपुलेट करना पड़ेगा, तो इन डिनोमिनेटर हमें 4 पी स्क्वायर प्लस 1 एक ही बार दिख रहा है. अच्छा, तो इसको हम यहाँ से हम 4 पी स्क्वायर क्रिएट करने की कोशिश कर सकते हैं. जैसे देखो, फर्स्ट टू टर्म्स में से अगर मैंने पी की पावर 4 को कॉमन लिया, तो आई थिंक पहले इसको मैं सिंप्लीफाई कर लेता हूँ फर्दर. सो दिस इज 4 पी पावर 6, देन दिस इज 25 माइनस 16, दैट इज गोइंग टू बी 9 प्लस 9 पी टू द पावर ऑफ 4, ठीक है. देन प्लस 16 माइनस 10 इज 6 पी स्क्वायर प्लस 1 डिवाइडेड बाय 4 पी स्क्वायर प्लस 1 होल स्क्वायर. ओके, नाउ अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे और तो p टू द पावर ऑफ 4 लिख लेते हैं, एंड 4 पी स्क्वायर चाहिए तो 4 पी स्क्वायर प्लस 1. तो यहाँ पे दिख रहा है एक p की पावर 4 ऑक्यूपाई हो चुका है 9 में से. देन अगेन 4 पी स्क्वायर 1 को क्रिएट करेंगे, और दिस हियर आई विल राइट 2 पी स्क्वायर बिकॉज 8 चाहिए था, 1 यहाँ पे ऑक्यूपाई हो चुका था, तो 8 मैंने यहाँ पे क्रिएट कर दिया. फाइन. देन प्लस, तो यहाँ पे 2 पी स्क्वायर आ गया, और 6p square में से 2p square occupy हो चुका है, so remaining 4p square plus 1. I think अब आ जाना चाहिए आंसर. This is 4p square plus 1 का whole square. तो finally we get, दिख रहा है हमें कि एक 4p square plus 1, 4p square plus 1 यहाँ से cancel out हो जाएगा, so this is p to the power of 4 plus 2p square plus 1 divided by 4p square plus 1. तो now this is equal to, न्यूमरेटर में तो लिखा हुआ है पी स्क्वायर प्लस 1 का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4 पी स्क्वायर प्लस 1. तो यस, दिस इज आवर आंसर. ऑप्शन डी आई कैन सी इज मैचिंग. देन क्वेश्चन नंबर 15. क्वेश्चन नंबर 15 इज z1 इज इक्वल्स टू 1 माइनस आयोटा, z2 इज इक्वल्स टू दिस, देन इमेजिनरी पार्ट ऑफ z1 z2 upon z1, this is equal to imaginary part of z1 ko substitute kar do, that is 1 minus iota into minus 2 plus 4 iota upon z1 is again 1 minus iota, right. So this is equal to, to ye z1 to yahan se hum cancel kar sakte, so this is imaginary part of minus 2 plus 4 iota. So that is equal to 4. I think question में पूछा गया था, z1 तो सीधा cancel हो जाएगा. हाँ, yeah, that is fine. This is the answer. So let's go to question number 16 now. So question number 16. क्या लिखा है 16 में? That if let z1 z2 be two complex numbers such that z1 plus z2 and z1 z2 both are real. So to understand this, हम क्या कर लेते हैं? We'll say that let z1 is equals to x1 plus iota y1, ठीक है, ये कॉम्प्लेक्स नंबर अज्यूम कर लिया, एंड z2 इज इक्वल टू x2 प्लस आयोटा टाइम्स y2, राइट. नाउ z1 प्लस z2 लिखेंगे तो क्या आएगा? दिस इज इक्वल टू x1 प्लस आयोटा y1 प्लस
x2 plus iota y2. So this is equal to x1 plus x2, this is the real part, plus iota times of y1 plus y2. Fine. Now isko real hona hai. So for this to be real, we can see that कि इसका जो इमेजिनरी पार्ट है उसको जीरो होना पड़ेगा, तभी ये रियल होगा. x1 plus x2 जो कॉम्प्लेक्स नंबर है. सो देयरफॉर फॉर x1 plus x2 टू बी रियल क्या होना चाहिए, y1 plus y2 शुड बी इक्वल टू जीरो. दिस इंप्लाइज y1 इज इक्वल टू माइनस y2. फाइन. देन ये भी कंडीशन सेटिस्फाई करना है कि z1 z2 भी रियल होना चाहिए. तो z1 z2 को लिख लेते हैं. z1 z2 किसके इक्वल है, x1 plus iota times of y1 into x2 plus iota times of y2. ठीक है. सो यहाँ से क्या आएगा, अब y1 एंड y2 के बीच रिलेशन पता है हमें. सो इसको मल्टीप्लाई कर देते तो x1 x2 आएगा, देन y1 y2 मल्टीप्लाई होगा एंड iota स्क्वायर क्रिएट होगा, तो दैट इज माइनस y1 y2. ये आ गया रियल पार्ट. देन प्लस x1 y2 माइनस x2 y1 इंटू आयोटा. सो दिस इज इक्वल टू x1 x2. अच्छा यहाँ से हमें पता चल रहा है अभी कि फॉर दिस x1 x2 भी टू बी रियल, ऐसे हम डायरेक्टली ऑप्शन से ऑब्जर्व कर सकते थे ये, बट फॉर अंडरस्टैंडिंग वी आर डूइंग दिस. फॉर x1 x2 टू बी रियल क्या होना चाहिए, आई कैन से दैट द इमेजिनरी पार्ट शुड बी जीरो. तो x1 y2 माइनस x2 y1, दिस इज इक्वल टू जीरो. सो फ्रॉम हियर आई एम गेटिंग दैट x1 y2 इज इक्वल टू माइनस x2 y1. और हमें पता है दैट y1 इज इक्वल टू माइनस टाइम्स ऑफ y2. सो यहाँ से मुझे क्या मिलेगा, x1 इज इक्वल टू y2, क्या क्या लिख सकता हूँ मैं, माइनस टाइम्स ऑफ y1. सो आई गेट x2 इज इक्वल टू x1. सो इसका मतलब अब तुम z1 को ऑब्जर्व करो, दिस इज x1 प्लस आयोटा टाइम्स ऑफ y1. और तुम z2 को ऑब्जर्व करो, दिस इज x2 प्लस आयोटा टाइम्स ऑफ y2. तो z2 को क्या लिख सकता हूँ मैं, x1 की जगह सॉरी x2 की जगह x1 लिख सकता हूँ एंड y2 की जगह माइनस टाइम्स ऑफ आयोटा y1. तो दिख रहा है अभी कि z1 इज नथिंग बट z2 का कॉन्जुगेट, और द वाइस वर्सा दैट z1 इज कॉन्जुगेट ऑफ z2. सो वी कैन से देयरफॉर z1 इज इक्वल टू z2 कॉन्जुगेट. सो वी हैव सच एन ऑप्शन. सो दिस इज आवर आंसर. ये आंसर आ गया. ठीक है. देन मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन विच इज क्वेश्चन नंबर 17 में क्या लिखा हुआ है, x comma y belong to R, then and this is given the relation x comma y. So again very easy question. I think similar question किया था हमने पहले. X plus iota y into 3 plus 2 iota is equal to 1 plus iota. So this is 3x. ठीक है, multiply कर लेंगे इसको and we'll say that two complex numbers are equal, तो उनका real and imaginary part equal होना चाहिए. तो 3x and plus 2y iota square, then 2x plus 3y into iota. This is equals to 1 plus iota. This can be written as 3x iota square is minus 1, so minus 2 plus 2x plus 3y into iota is equals to 1 plus iota. So two complex numbers are equal, so this implies their real part should be equal and imaginary part. So 3x minus 2y is equals to 1 and 2x plus 3y is equals to 1. In dono equation ko solve karke answer nikalna hai. To I think isko 1 bol dete hai, isko 2 equation. To 1 ko aise rehne dete hai. Chalo 1 ko multiply karna padega 3 se. So 1 multiplied by 3 kya milega, this has to be 9x minus 6y equal to 3 and then 2 multiplied by 2, so this will be 4x plus 6y is equal to 2. Now dono ko add kar do. If you add these two equation to ye cancel ho jayega, minus 6y plus 6y, so this is 13x is equals to 5. So this implies x is equals to 5 by 13. ठीक है. नाउ गो टू एनी ऑफ द इक्वेशंस, मैं इक्वेशन 1 में चले जाता हूँ. सो दिस इज 5 बाय 13. सो 3 इंटू 5 बाय 13
minus 2y is equal to 1. This implies 2y is equal to 15 by 13 minus 1. So 2y is equals to 15 minus 13 is 2 by 13. So y is equals to 1 by 13. So we get, therefore, x comma y is equal to 5 by 13 comma 1 by 13. This is our answer. Then question number 18 mein kya likha hua hai? 18 says 1 minus iota upon 1 plus iota whole power 100 is equals to a plus b iota. Fine. So 1 minus iota upon 1 plus iota whole power 100. This is equals to a plus b iota. So again, लेफ्ट हैंड साइड को सिंप्लीफाई करेंगे बाय मल्टीप्लाइंग एंड डिवाइडिंग बाय 1 माइनस आयोटा अपॉन 1 माइनस आयोटा होल पावर 100. ठीक है, दिस इज इक्वल टू ए प्लस आयोटा बी. सो दिस इंप्लाइज 1 माइनस आयोटा का होल स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पे. सो दैट इज 1, देन माइनस 2 आयोटा प्लस आयोटा स्क्वायर डिवाइडेड बाय नीचे कितना आएगा 1 माइनस आयोटा स्क्वायर एंड होल पावर 100. दिस इज इक्वल टू ए प्लस आयोटा बी. आयोटा स्क्वायर इज माइनस 1, तो माइनस 1 प्लस 1 कैंसल आउट. सो दिस इज माइनस 2 आयोटा अपॉन यहाँ पे कितना आएगा अगेन आयोटा स्क्वायर माइनस 1, तो ये 2 क्रिएट होगा. दिस इज 100 इक्वल टू ए प्लस बी आयोटा. अगेन 2 से 2 कैंसिल. माइनस 1 टू द पावर ऑफ 100 इज प्लस 1 एंड आयोटा टू द पावर ऑफ 100 दैट इज इक्वल टू 1. ठीक है, सो दिस इज इक्वल टू ए प्लस बी आयोटा. सो हम देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड एक रियल नंबर आया एंड राइट हैंड साइड में कॉम्प्लेक्स नंबर है. देयरफॉर फॉर दीज टू बी टू बी इक्वल ए शुड बी इक्वल टू 1 एंड बी शुड बी इक्वल टू 0. ठीक है, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ कि आयोटा टू द पावर ऑफ 100 इज इक्वल टू 1. क्यू 1 है तो मैं इसको इस तरह से देख सकते हो आयोटा टू द पावर ऑफ 4 पावर 25. दिस इज 1. सो ये आंसर आ गया हमारा ए इक्वल टू 1 बी इक्वल टू 0. हाँ, वी हैव सच एन ऑप्शन. चलो क्वेश्चन नंबर 19 सेज इफ जेड वन इज दिस जेड टू दिस देन जेड वन अपॉन जेड टू. तो जेड वन कितना दे रखा है 4.5 मीन्स 4 प्लस 5 आयोटा एंड जेड टू इज हाउ मच. जेड टू इज -3.2 मतलब -3 प्लस 2 आयोटा. पहले जो लिखा रहता है दैट इज रियल पार्ट, afterwards its imaginary part. So z1 upon z2 that is equal to 4 plus 5 iota divided by minus 3 plus 2 iota. इसको multiply कर दो जो denominator में लिखा हुआ है उसके conjugate से. So this is minus 3 minus 2 iota divided by minus 3 minus 2 iota. This is equal to 4 into minus 3 is minus 12, then minus 8 iota, then this is minus 15 iota, then minus is 10 iota square whole divided by minus 3 square minus 2 iota ka square. This is equal to iota square is minus 1, so minus 12 plus 10 is minus 2 and this is minus 13 iota divided by minus 3 square is 9 और यहां से आ जाएगा 4 एंड आयोटा स्क्वायर इज माइनस 1, सो 9 प्लस 4 इज 13. दिस इज माइनस 2 बाय 13 माइनस आयोटा. दिस शुड बी द आंसर. कुछ तो मिस्टेक हुआ है बिकॉज देर इज नो सच ऑप्शन. लेट मी सी. अच्छा, ये 15 एंड 8 था, माई मिस्टेक. मैंने 5 देख लिया वहां पे. दिस हैज टू बी 23. तो this will change to minus 23 by 13 iota z1 upon z2. This is the answer. Then question number 20. Question number 20 is z plus z is equals to 1 plus iota, then multiplicative inverse of z square is. सो पहले जेड स्क्वायर को कैलकुलेट कर लेते हैं. जेड स्क्वायर इज 1 प्लस आयोटा
whole square. So this is equals to 1 plus 2 iota plus iota square. Iota square is minus 1, so this is 2 iota. Multiplicative inverse ka matlab, isko kis number se multiply kare z square ko, so that we get 1. So let's say the multiplicative inverse is some z1. So z square into z1 should be equal to 1. ठीक है, तो यहां से तुम देख लो, 2 iota यहां आ जाएगा, this is sorry multiplied by z1 is equals to 1. So I get the multiplicative inverse. z1 is the multiplicative inverse of z square. That is the idea. So this is equals to 1 upon 2 iota. Right. तो अब इसको क्या करो कि iota से multiply divide कर दो. So this is iota upon नीचे क्या आ जाएगा? 2 iota square and iota square is minus 1. So this is minus 2. So answer is minus iota by 2. That is the multiplicative inverse. Then let's go to question number 21. Question number 21 says that the complex number z satisfying the given equation, then the value of z square equals. So I think इसको करने के दो तरीके होने चाहिए. Anyways, so z plus देखते हैं अभी, modulus of z is equals to 1 plus 7 iota. So one way is modulus पूछा हुआ है और ये equation given है. So एक तरीका तो normal तरीका हो गया कि हम इसको बोल देते let z is equals to x plus iota y. ठीक है. So यहाँ पे substitute कर दो equation में. So this is x plus iota y. And modulus of z we know is under root of x square plus y square. ठीक है? This is equals to 1 plus 7 iota. Now left hand side में complex number है, right hand side में complex number है. So the real part and imaginary part should be equal. So I can say real part is x plus under root of x square plus y square. This is equal to 1. And the imaginary part is y on the left hand side, right hand side में 7. तो यहाँ से y का value direct 7 आ गया. So this implies कि अब इसको solve कर लेते हैं. तो x plus x square plus 7 square equal to 1. ठीक है, तो इस x को हम right hand side में लिखते हैं, 1 minus x. So this implies that x square, दोनों को squaring कर दिया, तो x square plus 49 is equals to 1 minus 2x plus x square. ठीक है, so यहां से क्या मिल रहा है, x square से x square cancel, तो I get 2x is equals to minus 48, so x is equals to minus 24. ठीक है, so therefore the value of z is minus 24 plus y कितना आया था, 7 iota. मुझे क्या निकालना है, modulus of z का square. So modulus of z का square will be equal to minus 24 square plus 7 square. This is equals to 24 ka square ho jata hai 576 plus 49, and this is equals to 625. So 625 is the required answer. Option hai na? Haan, 625, correct. This is one way of doing the question. Theek hai, main isko dusre tarike se bhi kar sakta hu, dekh lete abhi. I think ho jana chahiye. Method just to give you an insight कि हम ऐसे भी सोच सकते हैं. Given equation क्या है? Given equation मेरे पास है z plus modulus of z. This is equals to 1 plus 7 iota. ठीक है. अगर तुम इस equation को complex plane पे जाके समझो, तो देखो इस तरह से. This is my complex plane. ये real axis and this is my imaginary axis. Z plus modulus of z. तो बोल देते कि z कॉम्प्लेक्स नंबर यहां कहीं होगा. ठीक है, दिस इज द कॉम्प्लेक्स नंबर z, जो भी होगा x plus iota जैसे हमने अज्यूम किया था. फाइन, अगर मैं इसमें मॉडुलस ऑफ z ऐड कर दूं, तो मॉडुलस ऑफ z इज अ रियल नंबर, तो अगर मैंने इसमें मॉडुलस ऑफ z ऐड कर दिया तो मुझे कौन सा कॉम्प्लेक्स नंबर मिलेगा, 1 plus 7 iota. सो दिस इज 1, 7 आई कैन से. तो इसमें मैंने क्या ऐड किया, दिस हैज टू बी मॉडुलस ऑफ z. ये मॉडुलस ऑफ z है, जस्ट अ मिनट, हां ये मॉडुलस ऑफ z है. So the idea is कि अगर मैं इसको origin से join करूं, ठीक है, so this is also modulus of z, fine. तो अब क्या कर सकते हैं हम कि यहाँ से इसको perpendicular drop कर दिया, this is the perpendicular. ठीक है, so now you can observe कि ये distance कितना होगा. ठीक है, यहाँ तक this distance will be 1
माइनस मॉडुलस ऑफ जेड, ठीक है, बिकॉज दिस डिस्टेंस इज मॉडुलस ऑफ जेड, और ये पूरा डिस्टेंस यहाँ तक वन के इक्वल होगा बिकॉज दिस इज वन, ठीक है। अब तुम इस ट्रायंगल में आ जाओ, ठीक है, और ये कितना, ये सेवन है, तो इस ट्रायंगल में पाइथागोरस से क्या लिख सकते हो, मॉडुलस ऑफ जेड का स्क्वायर इज इक्वल टू वन माइनस मॉडुलस ऑफ जेड होल स्क्वायर प्लस सेवन स्क्वायर। बस इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे तो हमें वही मिलना चाहिए। सो दिस इज मॉडुलस ऑफ जेड स्क्वायर इज इक्वल टू वन माइनस टू टाइम्स ऑफ मॉडुलस ऑफ जेड प्लस मॉडुलस ऑफ जेड का स्क्वायर प्लस 49। सो दिस एंड दिस गेट्स कैंसल्ड आउट, ठीक है, तो यहाँ से कितना आ जाएगा, जीरो इज इक्वल टू 50 माइनस टू टाइम्स ऑफ मॉडुलस ऑफ जेड, 1 एंड 49 इज 50, सो यहाँ से मिल रहा है मॉडुलस ऑफ जेड इज इक्वल टू 25। सो दिस इम्प्लाइज मॉडुलस ऑफ जेड स्क्वायर इज इक्वल टू 625। आई थिंक हमें ऊपर भी यही मिला था, सो थोड़ा जल्दी हो सकता है इससे। सो दिस इज द अदर वे। देन मूविंग फॉरवर्ड क्वेश्चन नंबर 22। सो क्वेश्चन नंबर 22 सेज व्हाट, 22 सेज इफ जेड इज अ कॉम्प्लेक्स नंबर देन मॉडुलस ऑफ जेड इनवर्स, सॉरी कॉन्जुगेट ऑफ जेड इनवर्स इनटू जेड कॉन्जुगेट इज इक्वल टू, ठीक है, तो जेड इनवर्स कॉन्जुगेट इनटू जेड कॉन्जुगेट दिस इज इक्वल टू, सो वी कैन थिंक लाइक दिस कि हमें प्रॉपर्टी पता है कॉन्जुगेट की, तो इसको हम लिख सकते हैं जेड कॉन्जुगेट का इनवर्स पावर माइनस वन एंड इनटू दिस जेड कॉन्जुगेट, ऐसा लिख सकते हैं हम इसको। सो दिस इज इक्वल टू वन अपॉन जेड कॉन्जुगेट इनटू जेड कॉन्जुगेट, सो दिस इज इक्वल टू वन, दिस इज द आंसर। देन क्वेश्चन नंबर 23 सेज इफ जेड इज अ कॉम्प्लेक्स नंबर सच दैट जेड स्क्वायर इज इक्वल टू मॉडुलस ऑफ जेड स्क्वायर देन, सो दिस इज गिवन जेड स्क्वायर इज इक्वल टू जेड कॉन्जुगेट स्क्वायर। ओके, सो व्हाट वी कैन डू इज कि हम जेड को अज्यूम कर लेते हैं एक्स प्लस आयोटा वाई, सो विल से लेट जेड इज इक्वल टू एक्स प्लस आयोटा वाई, फाइन, सो इसको हम लिख सकते एक्स प्लस आयोटा वाई, सो जेड स्क्वायर विल बी एक्स प्लस आयोटा वाई स्क्वायर एंड जेड कॉन्जुगेट हमें पता है यहाँ से कितना हो जाएगा एक्स माइनस आयोटा वाई, सो दिस इज एक्स माइनस आयोटा वाई होल स्क्वायर, सो दिस इम्प्लाइज एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स वाई इंटू आयोटा प्लस आयोटा स्क्वायर इंटू वाई स्क्वायर दिस इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स वाई इंटू आयोटा प्लस आयोटा स्क्वायर इंटू वाई स्क्वायर, सो एक्स स्क्वायर गेट्स कैंसल्ड आउट, ठीक है, ये भी कैंसिल कर सकते हैं, तो यहाँ से क्या आ रहा है फोर एक्स वाई इंटू आयोटा इज इक्वल टू जीरो। सो यहाँ से हमें क्या पता चल रहा है, फॉर दिस इक्वेशन टू बी ट्रू आइदर एक्स विल बी इक्वल टू जीरो और वाई विल बी इक्वल टू जीरो, तो इसका मतलब जेड कैन बी आइदर प्योरली रियल और प्योरली इमेजिनरी, दोनों में से एक जीरो हो सकता है और साइमल्टेनियसली जीरो भी हो सकता है, सो हम ये नहीं बोल सकते कि जेड इज प्योरली रियल और प्योरली इमेजिनरी, ठीक है, फॉर दैट वाई हैज टू बी, मतलब यहां से हमें पता चल रहा है एक्स इक्वल टू जीरो एंड वाई इक्वल टू जीरो से कि देयरफॉर एक्स इज सॉरी जेड इज आइदर प्योरली रियल, प्योरली रियल का मतलब वाई जीरो और प्योरली इमेजिनरी। दैट इज द आंसर, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 24। 24 सेज इफ जेड इज अ कॉम्प्लेक्स नंबर देन जेड इंटू जेड कॉन्जुगेट इज इक्वल टू जीरो इफ एंड ओनली इफ, सो जेड इंटू जेड कॉन्जुगेट इज इक्वल टू जीरो, ठीक है, सो जेड इंटू जेड कॉन्जुगेट को हम क्या लिख सकते हैं मॉडुलस ऑफ जेड स्क्वायर इक्वल टू जीरो, तो यहां से मुझे पता चल रहा है कि मॉडुलस ऑफ जेड स्क्वायर सॉरी मॉडुलस ऑफ जेड इज इक्वल टू जीरो, नाउ मॉडुलस ऑफ जेड इक्वल टू जीरो इट्स पॉसिबल ओनली व्हेन जेड इज जीरो, जब जेड जीरो होगा तभी पॉसिबल है, अदरवाइज दिस इज नॉट पॉसिबल बिकॉज मॉडुलस ऑफ जेड इज अंडर रूट ऑफ
imaginary part ka square plus real part ka square. So both has to be 0 for that modulus of z to be equal to 0. So z complex number 0 hona chahiye, right? Or else hum isko is tarah se bhi soch sakte ki z into z conjugate, agar maine z ko bol diya x plus iota y, so z into z conjugate kitna ho jayega, x is x plus iota y into x minus iota y. This is equal to 0. So yahan se mil raha hai x square minus y square equal to 0. Now this equation is true only when x is equal to 0 and y equal to 0. That is why z should be equal to 0. Next question, 25. 25 says, for the complex number z, 1 from z plus z conjugate and z into z conjugate is, so z plus z conjugate, ठीक है, so हम क्या करते हैं वही z को x plus iota y बोल देते हैं, so we'll say let z is equals to x plus iota y, तो z plus z conjugate कितना हो जाएगा, x plus iota y then plus x minus iota y, plus iota y minus iota y cancel, तो this is equals to 2x, so this is purely real. फिर क्या पूछा है, z into z conjugate, ये तो हमें पता है, this is nothing but equal to modulus of z square directly, that is nothing but equal to x square plus y square, so from here हम क्या बोल सकते, that both are real, therefore both are real, because 2x is real and x square plus y square is also real, this is the answer. Then question number 26. The conjugate of the complex number. Complex number kaun sa given hai? 2 plus 5 iota upon 4 minus 3 iota. Iska conjugate. So isko likh sakte. 2 plus 5 iota ka conjugate divided by 4 minus 3 iota ka conjugate by using the property. This is equals to 2 minus 5 iota upon 4 plus 3 iota. ठीक है, तो अभी इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, हम इस स्टेप पे भी मल्टीप्लाई कर सकते थे, फिर कॉन्जुगेट ले सकते थे, एनी हाउ यू डू यू गेट द सेम आंसर, तो दिस इज 4 माइनस 3 आयोटा से मल्टीप्लाई डिवाइडेड बाय 4 माइनस 3 आयोटा, सो दिस विल बी 8 माइनस 6 आयोटा माइनस 20 आयोटा देन माइनस 15 आयोटा स्क्वायर डिवाइडेड बाय 16 एंड माइनस 9 आयोटा स्क्वायर इज सो प्लस 9, दिस इज इक्वल्स टू 8 plus 15 हो जाएगा, iota square is minus 1, so this is 23, this is minus 26 iota divided by 25, ये आंसर होना चाहिए, हाँ, फिर mistake किया, क्या mistake, हाँ, यहाँ plus होना चाहिए, this has to be plus, minus 5 and minus 3 plus 15, तो this will change. This will be equal to 8 minus 15 is minus 7. This is the answer. Then question number 27. 27 mein likha hua, if Z1 and Z2 are two complex numbers satisfying the equation modulus of z1 plus z2 divided by z1 minus z2, this is equal to 1, then z1 upon z2 is a number which is okay, so we can write this as modulus of z1 plus z2, and using the property of modulus isko hum likh sakte, numerator and denominator mein modulus can be separated, this is equal to 1, right, yahan se kya mil raha hai, modulus of z1 plus z2, this is equals to modulus of z1 minus z2, theek hai, ab kya karte hai isme, we can square this, theek hai, isko squaring karenge dono side, to we get modulus of z1 plus modulus of z2 ka whole square, acha kafi logo ko ye lag raha hoga ki
मॉडुलस ऑफ जेड वन प्लस मॉडुलस ऑफ जेड टू, इसको लिख सकते हो मॉडुलस ऑफ जेड वन प्लस मॉडुलस ऑफ जेड, दिस इज नॉट पॉसिबल, ठीक है, ये ऐसा नहीं लिख सकते, तो दिस इज नॉट इक्वल, दिस इज इक्वल टू मॉडुलस ऑफ जेड वन माइनस मॉडुलस ऑफ जेड टू का स्क्वायर। अब इसको एक्सपांड करो, आई थिंक ये पता होगा, दिस इज मॉडुलस ऑफ जेड वन स्क्वायर प्लस मॉडुलस ऑफ जेड टू स्क्वायर देन प्लस जेड वन इंटू जेड टू कॉन्जुगेट प्लस जेड टू इंटू जेड वन कॉन्जुगेट, ठीक है, दिस इज इक्वल टू मॉडुलस ऑफ जेड वन का स्क्वायर प्लस मॉडुलस ऑफ जेड टू का स्क्वायर, ठीक है, देन माइनस जेड वन इंटू जेड टू कॉन्जुगेट माइनस जेड टू इंटू जेड वन कॉन्जुगेट, इस तरह से लिखा जा सकता है। सो ये कैंसिल, ठीक है, तो क्या मिल रहा है यहाँ से, टू टाइम्स ऑफ जेड वन इंटू जेड टू कॉन्जुगेट प्लस टू टाइम्स ऑफ जेड टू इंटू जेड वन कॉन्जुगेट, दिस इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। सो फ्रॉम हियर टू को उड़ा दिया, तो दिस इज जेड वन इंटू जेड टू कॉन्जुगेट इज इक्वल टू माइनस टाइम्स ऑफ जेड टू इंटू जेड वन कॉन्जुगेट, मुझे निकालना क्या है, जेड वन अपॉन जेड टू, तो जेड वन अपॉन जेड टू, दिस इज इक्वल टू माइनस टाइम्स ऑफ जेड वन अपॉन जेड वन कॉन्जुगेट अपॉन जेड टू कॉन्जुगेट, ठीक है, फाइन। सो अब इसको मैं लिख सकता हूँ जेड वन अपॉन जेड टू इज इक्वल टू माइनस टाइम्स ऑफ जेड वन बाय जेड टू का कॉन्जुगेट। सो नाउ फ्रॉम हियर वी कैन से दैट कि ये जेड वन अपॉन जेड टू जो नंबर होगा दिस इज प्योरली इमेजिनरी और जीरो भी हो सकता है, ठीक है, तुम इसको इस तरह से देखो कि मान लो मेरे पास जेड एक कॉम्प्लेक्स नंबर है एक्स प्लस आयोटा वाई, तो जेड कॉन्जुगेट कितना हो जाएगा एक्स माइनस आयोटा वाई। अब अगर मैंने जेड इक्वल टू माइनस जेड कॉन्जुगेट लिखा, ठीक है, तो यहाँ से क्या मिलेगा एक्स प्लस आयोटा वाई इज इक्वल टू माइनस एक्स प्लस आयोटा वाई, मैंने माइनस साइन को मल्टीप्लाई कर दिया तो ये तो कैंसिल हो गया, सो आई गेट टू एक्स इक्वल टू जीरो, एक्स इक्वल टू जीरो, एक्स इक्वल टू जीरो का मतलब क्या होगा कि जेड इज प्योरली इमेजिनरी, ठीक है, और ऐसा भी हो सकता है कि एक्स जीरो तो है वाई भी जीरो हो जाए, तो जीरो भी हो सकता है। सो फ्रॉम हियर आई कैन से देयरफॉर, ठीक है, इसका एक्सप्लेनेशन यूज करके आई कैन से जेड वन अपॉन जेड टू इज प्योरली इमेजिनरी और जीरो, ठीक है, दिस वॉज क्वेश्चन नंबर 27, देन सो दिस शुड बी आर आंसर, आई थिंक ऑप्शन, हाँ ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर, देन क्वेश्चन नंबर 28, में क्या लिखा हुआ है, दी सोल्यूशन ऑफ द इक्वेशन मॉडुलस ऑफ जेड माइनस जेड इज इक्वल टू वन प्लस टू आयोटा, दिंग हमने सिमिलर क्वेश्चन किया था 21 के सिमिलर है, सो अगेन आई विल गो बाय द नॉर्मल प्रोसेस, जेड को मैं बोल देता हूँ एक्स प्लस आयोटा वाई, सो दिस इज एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर का अंडर रूट दैट इज मॉडुलस जेड माइनस एक्स प्लस आयोटा वाई इज इक्वल टू वन प्लस टू आयोटा, दिस इम्प्लाइज एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर मॉडुलस माइनस एक्स माइनस आयोटा वाई इज इक्वल टू वन प्लस टू आयोटा। सो टू कॉम्प्लेक्स नंबर्स आर इक्वल, मतलब उनका रियल पार्ट एंड इमेजिनरी पार्ट शुड बी इक्वल, सो एक्स स्क्वायर माइनस एक्स शुड बी इक्वल टू वन एंड माइनस वाई शुड बी इक्वल टू टू, सो इसको स्क्वेयरिंग कर देंगे, पहले इसको इस तरह से लिख लिया एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू वन प्लस एक्स, वाई तो यहाँ से पता चल गया माइनस टू, मुझे निकालना क्या है, हाँ सोल्यूशन ऑफ द इक्वेशन मतलब जेड निकालना है, सो नाउ दिस इम्प्लाइज स्क्वेयरिंग कर देते बोथ साइड, एक्स स्क्वायर प्लस माइनस टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर आएगा, यहाँ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स प्लस वन, सो ये कैंसिल, दिस इम्प्लाइज थ्री इज इक्वल टू टू एक्स विच इम्प्लाइज एक्स इज इक्वल टू टू बाई सॉरी थ्री बाय टू, सो ओनली वन सोल्यूशन दैट इज जेड इज इक्वल टू थ्री बाय टू माइनस टू आयोटा, दिस इज द आंसर।
question number 28. Then let's go to question number 29. 29 में क्या लिखा हुआ है? The modulus of two complex numbers are less than unity. Modulus of two complex numbers are less than unity. Then the modulus of the sum of these complex numbers, that is modulus of sum of z1 and z2. So to understand this, modulus of sum of these two complex numbers, what we can do is कि हम complex numbers को assume कर लेते हैं. So let's say that z1 is equal to r1 cos theta 1, r cos theta plus iota sin theta trigonometric form में लिख सकते हैं, तो theta 1. And z2 को assume कर लेते हैं r2, यहाँ पे भी ये r इस तरह से लिख लिया, r2 into cos theta 2 plus iota sin theta 2. Now we know that इसका modulus कितना होगा, modulus of z1 is nothing but equal to r1 which is less than 1 and modulus of z2 which is equal to r2 is less than 1. Fine. Now we are supposed to comment on modulus of z1 plus z2. तो सबसे पहले z1 plus z2 देख लेते क्या आएगा. So z1 plus z2 is equal to r1 into cos theta 1 plus iota into cos, sorry, sin theta 1 plus r2 into cos theta 2 plus iota into sin theta 2. Okay, now इसको हम simplify कर सकते हैं. क्या कर सकते हैं हम? We can write this as r1 into हमें modulus निकालना है ना, तो इसको लिख लिया cos theta 1 plus cos theta 2. No, just a minute. R1 cos theta 1, this is the real part, plus r2 cos theta 2. Fine. And then plus iota times of r1 sin theta 1 plus r2 sin theta 2. This is r2. Now iska modulus likhte z1 plus z2. Theek hai, main square likhta hu, under root ko remove karne ke liye maine square likha. So real part ka square, that is r1 cos theta 1 plus r2 cos theta 2, square of this, then plus imaginary part ka square, so that is r1 sin theta 1 plus r2 sin theta 2, square of this. So this is equal to, अब देखो यहाँ पे r1 square cos theta 1 square आएगा और यहाँ पे भी r1 square sin theta 1 square आएगा, तो sin square plus cos square 1 होता है, so directly r1 square लिख लेता हूँ, plus ये 2 times of r1 r2 और यहाँ पे बचेगा cos theta 1 cos theta 2, ठीक है, और यहाँ से आएगा plus sin theta 1 sin theta 2, then plus r2 square, ठीक है, ये आ जाएगा. So इसको हम लिख सकते हैं अभी r1 square plus r2 square पहले लिख लिया, then plus 2 times of r1 r2 और ये क्या लिखा हुआ है, cos a cos b plus sin a sin b, so that is nothing but cos of theta 1 minus theta 2. ये आ गया हमारे पास modulus of z1 plus z2 का whole square. हमें इसके बारे में comment करना है. तो अब आगे क्या सोच सकते हैं हम, कि we know that cos theta, ठीक है, ये जो cos theta 1 minus theta 2 है, ये minimum minus 1 हो सकता है and greater less than equal to 1, minus 1 से 1 के बीच में lie करेगा. Fine. So what I can say is कि जो modulus of z1, just a minute, क्या लिखा था हमने यहाँ पे, हाँ, this is 2 times of r1 r2, तो ये जो r1 plus r1 square plus r2 का square plus 2 r1 r2 into cos theta 1 minus theta 2, ये जो quantity है ये greater than equal to हो सकती है, since अगर मान लो cos theta 1 minus theta 2 minus 1 के equal हो जाए, so this will be r1 square plus r2 square
प्लस आर टू स्क्वायर माइनस टू आर वन आर टू, ठीक है। और दिस वुड बी लेस देन इक्वल टू, जब ये कॉस थीटा वन माइनस थीटा टू वन के इक्वल हो जाए, मैक्सिमम वैल्यू ले ले, सो दिस विल बी आर वन स्क्वायर प्लस आर टू स्क्वायर प्लस टू आर वन आर टू, ठीक है। इसको क्या लिख सकते हैं, दिस इज नथिंग बट आर वन माइनस आर टू का होल स्क्वायर, दिस इज लेस देन इक्वल टू, ये तो वही लिखा हुआ है, मॉडुलस ऑफ जेड वन प्लस जेड टू का स्क्वायर, दिस इज लेस देन इक्वल टू, ये कितना होगा आर वन प्लस आर टू का होल स्क्वायर, फाइन। नाउ तुम आर वन और आर टू पे कमेंट किया है, हमारा आर वन एंड आर टू पे कमेंट किया है कि दीज बोथ आर लेस देन वन, ठीक है, ये दोनों लेस देन वन होंगे एंड ऑब्वियसली जीरो से बड़े होंगे, जीरो हो सकते हैं या जीरो से बड़े, तो ऐसा हो सकता है कि दिस इज इक्वल टू जीरो, मान लो आर वन आर टू दोनों जीरो हो गए, लेस देन यूनिटी बोला है उसने, तो इट कैन बी इक्वल टू जीरो, सो इन दैट केस मॉडुलस ऑफ जेड वन प्लस जेड टू दिस विल बी ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, और ऐसा हो सकता है कि आर वन और आर टू दोनों मान लेते कि वन के बराबर हो जाए, लेस देन यूनिटी बोला है बट हमने बोल दिया वन के बराबर हो जाए, तो वन के बराबर हो जाएंगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा, वन प्लस वन टू, टू का स्क्वायर इज फोर, तो मैं लेस देन लिख रहा हूँ फोर, मैं इक्वल टू नहीं लिख रहा हूँ बिकॉज लेस देन यूनिटी था आर वन प्लस आर टू, अगर ये वन के इक्वल हो गए तो दिस विल बी फोर, और यहाँ पे तो मॉडुलस ऑफ जेड वन प्लस जेड टू का स्क्वायर है, तो फ्रॉम हियर आई कैन से दैट मॉडुलस ऑफ जेड वन प्लस जेड टू इज ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो एंड लेस देन टू, ठीक है, मॉडुलस है पॉजिटिव ही होगा, सो ये आ गया हमारा आंसर कि इस जीरो से टू के बीच में लाई करेगा मॉडुलस ऑफ जेड वन प्लस जेड टू, ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, लेस देन यूनिटी नहीं हो सकता, इक्वल टू यूनिटी नहीं, ग्रेटर देन यूनिटी नहीं, वी कैनॉट बेसिकली कमेंट, ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर दैट एनी थिंग इट कैन बी, ठीक है। यहाँ से यहाँ क्या किया है मैंने कि कंसिडरिंग आर वन आर टू इज लेस देन वन, ठीक है, ये कब आया कि आर वन इक्वल टू आर टू इक्वल टू जीरो हो गया, एंड दिस इज कमिंग वेन आर वन इक्वल टू आर टू इक्वल टू वन मान लिया मैंने, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इक्वलिटी लिखा था, यहाँ से इक्वलिटी रिमूव कर दिया, दिस इज द आंसर। चलो देन क्वेश्चन नंबर 30, क्वेश्चन नंबर 30 सेज द प्रोडक्ट ऑफ टू कॉम्प्लेक्स नंबर्स ईच ऑफ यूनिट मॉडुलस इज अ कॉम्प्लेक्स नंबर ऑफ, यूनिट मॉडुलस बोला है तो ले लेते जेड वन इज इक्वल टू कॉस थीटा वन प्लस आयोटा साइन थीटा वन, ठीक है, यूनिट मॉडुलस तो आर वन की वैल्यू वन, दूसरा कॉम्प्लेक्स नंबर ले लेते हैं कॉस थीटा टू प्लस आयोटा साइन थीटा टू, सो मॉडुलस ईच ऑफ यूनिट मॉडुलस इज अ प्रोडक्ट निकालना है ना हमें, तो जेड वन इंटू जेड टू इसको लिख लेते हैं कॉस थीटा वन प्लस आयोटा साइन थीटा वन, मल्टीप्लाई करना है अभी दोनों को, एंड कॉस थीटा टू प्लस आयोटा साइन थीटा टू दिस इज इक्वल टू, सो कॉस थीटा वन इंटू कॉस थीटा टू देन प्लस यहाँ से आयोटा आएगा, मैं पहले चलो ठीक है लिख लिया कॉस थीटा वन इंटू साइन थीटा टू प्लस यहाँ से आ जाएगा साइन थीटा वन इंटू कॉस थीटा टू इंटू आयोटा एंड दिस विल बी आयोटा साइन थीटा वन इंटू आयोटा साइन थीटा टू दैट इज आयोटा स्क्वायर इज माइनस वन सो माइनस साइन थीटा वन साइन थीटा टू सो दिस इज इक्वल टू कॉस थीटा वन कॉस थीटा टू माइनस साइन थीटा वन साइन थीटा टू दिस हैज टू बी इक्वल टू कॉस ऑफ थीटा वन प्लस थीटा टू देन प्लस यहाँ पे कितना लिखा हुआ है साइन ए कॉस बी प्लस कॉस ए साइन बी सो दैट हैज टू बी साइन ऑफ थीटा वन प्लस थीटा टू इंटू आयोटा सो यहाँ से दिख रहा है तुम्हें मॉडुलस ऑफ जेड वन और जेड टू कितना हो जाएगा दैट विल बी इक्वल टू वन ये इक्वल टू वन हो जाएगा बिकॉज कॉस स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर इज वन सो दिस इज द आंसर नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 31 सो इट सेज द मिनिमम वैल्यू ऑफ टू जेड माइनस वन प्लस थ्री जेड माइनस टू इज ये टू लिखा हुआ है दिस इज जेड ठीक है सो दिस इज एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन चलो इसको हम कैसे सोच सकते हैं कि सबसे पहले मैंने क्या किया आई टेक टू आउटसाइड द मॉडुलस सो दिस इज जेड माइनस वन बाय टू
ठीक है, दिस इज जेड, देन प्लस यहाँ से 3 बाहर ले लिया तो दिस इज जेड माइनस 2 बाई 3, फाइन, ठीक है. सो दिस इज 2 टाइम्स ऑफ मॉडुलस ऑफ जेड माइनस 1 बाई 2, ठीक है, प्लस यहाँ पे 3 टाइम्स लिखा हुआ है तो पहले 2 टाइम्स लिख लेते हैं, तो जेड माइनस 2 बाई 3 का मॉडुलस, ठीक है, तो आई हैव रिटन 2 टाइम्स, एंड देन प्लस ये 3 टाइम्स था तो 1 टाइम बचा हुआ है, दैट इज जेड माइनस 2 बाई 3 का मॉडुलस. ओके, नाउ हमें पता है दैट मॉडुलस ऑफ, व्हाट वी नो इज, मैं वो यहाँ लिख लेता हूँ, मॉडुलस ऑफ जेड 1 प्लस मॉडुलस ऑफ जेड 2, दिस इनइक्वालिटी वी नो इज ग्रेटर देन इक्वल टू मॉडुलस ऑफ जेड 1 प्लस जेड 2, राइट, दिस इज व्हाट वी नो. सो यूजिंग दैट मैं इसको बोल सकता हूँ कि चलो इसको पहले इस तरह से लिख लिया, दैट 2 टाइम्स ऑफ जेड माइनस 1 बाई 2 का मॉडुलस, ठीक है, देन प्लस इसको लिख लेते हैं 2 बाई 3 माइनस जेड का मॉडुलस, इट्स गोइंग टू बी द सेम थिंग, ठीक है, प्लस जेड माइनस 2 बाई 3 मॉडुलस, ये जेड लिखा हुआ है, आई नीड टू डिफरेंशिएट बिटवीन जेड एंड 2, ये भी जेड है, ठीक है. नाउ हम क्या कर सकते हैं, दिस इज जेड, यूजिंग दिस इनइक्वालिटी मैं इसको लिख सकता हूँ, दिस इज ग्रेटर देन इक्वल टू, ठीक है, दिस इज ग्रेटर देन इक्वल टू, मैं यहाँ लिख रहा हूँ 2 टाइम्स ऑफ, ये किसके ग्रेटर देन इक्वल टू था, मैं इस पे इस प्रॉपर्टी का यूज कर रहा हूँ, दिस हैज टू बी ग्रेटर देन मॉडुलस ऑफ, दोनों को ऐड कर देते, जेड माइनस 1 बाई 2 प्लस 2 बाई 3 प्लस 2 बाई 3 माइनस जेड का मॉडुलस, ठीक है, एंड प्लस ये तो एज इट इज आएगा मॉडुलस ऑफ जेड माइनस 2 बाई 3, ठीक है, फाइन. सो आई कैन से दैट दिस इज ग्रेटर देन इक्वल टू, तब ये ग्रेटर देन इक्वल टू चल रहा है, दिस इज 2 टाइम्स ऑफ, यहाँ से जेड और जेड कैंसिल, मॉडुलस ऑफ 2 बाई 3 माइनस 1 बाई 2, एंड देन प्लस मॉडुलस ऑफ जेड माइनस 2 बाई 3, ठीक है, सो दिस इज ग्रेटर देन इक्वल टू 2 टाइम्स ऑफ, ये कितना आ जाएगा, यहाँ एलसीएम 6 हो जाएगी एंड 4 माइनस 3 इज 1 प्लस मॉडुलस ऑफ जेड माइनस 2 बाई 3. नाउ यहाँ से तुम देख सकते हो दिस इज ग्रेटर देन इक्वल टू 1 बाई 3 प्लस मॉडुलस ऑफ जेड माइनस 2 बाई 3. नाउ किसी भी चीज का मॉडुलस जो होगा या किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर का मॉडुलस, दैट इज ऑलवेज ग्रेटर देन इक्वल टू 0, तो ये क्वांटिटी जो लिखी है यहाँ पे दिस इज ऑलवेज ग्रेटर देन इक्वल टू 0, तो यहाँ जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ था जिसका हमें मिनिमम वैल्यू निकालना था, यहाँ वो एक्सप्रेशन है, वो क्या था, लिख लेते हैं मॉडुलस ऑफ 2z माइनस 1 प्लस 3z माइनस 2 इसका मॉडुलस, दिस इज ग्रेटर देन इक्वल टू 1 बाई 3 प्लस दिस, तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि इसकी जो मिनिमम वैल्यू होगी दैट विल बी इक्वल टू 1 बाई 3, राइट, बिकॉज 1 बाई 3 प्लस समथिंग ग्रेटर देन इक्वल टू 0, तो जो मिनिमम वैल्यू कब मिलेगी, जब ये 0 हो जाए और ये 1 बाई 3 आ जाएगा यहाँ से, सो देयरफॉर मैं बोल सकता हूँ दैट मॉडुलस ऑफ 2 टाइम्स ऑफ z माइनस 1 प्लस 3z माइनस 2 इसका जो मिनिमम वैल्यू होगा दैट इज इक्वल टू 1 बाई 3, ठीक है, सो दिस शुड बी माई आंसर, एक तरीका तो ये हुआ समझने का, ठीक है, दिस इज द आंसर, देर इज अनदर वे वी कैन अंडरस्टैंड दिस, तो मेथड 2 कैसे समझ सकते इसको, कि अगर मैंने लिखा जेड 1 माइनस जेड 2 का मॉडुलस, वॉट डज दिस रिप्रेजेंट्स, दिस रिप्रेजेंट्स ज्योमेट्रिकली दिस रिप्रेजेंट्स डिस्टेंस बिटवीन जेड 1 एंड जेड 2, है ना, जेड 1 एंड जेड 2 के बीच का डिस्टेंस रिप्रेजेंट कर रहा है मॉडुलस ऑफ जेड 1 माइनस जेड 2, ठीक है. अब ये जो नंबर हमें गिवन है जिसका मिनिमम वैल्यू निकालना है उसको हम लिख सकते हैं फिर से 2 टाइम्स ऑफ जेड माइनस 1 बाई 2 देन प्लस 3 टाइम्स ऑफ मॉडुलस ऑफ जेड माइनस 2 बाई 3, ठीक है, चलो. तो अगर अब तुम इसको ऑब्जर्व करो तो दिस इज नथिंग बट डिस्टेंस बिटवीन जेड एंड 1 बाई 2 एंड दिस इज डिस्टेंस बिटवीन जेड एंड 2 बाई 3, तो इफ आई ड्रॉ दिस ऑन द कॉम्प्लेक्स प्लेन, ठीक है, ये इमेजिनरी एक्सिस, दिस इज रियल एक्सिस, सो जेड माइनस 1 बाई 2 क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, 1 बाई 2 कहाँ पे होगा, 1 बाई 2 इज टू बी हियर, ठीक है, 1 बाई 2 कॉमा 0, और
2 by 3 would be somewhere over here, 2 by 3 comma 0. So what it is trying to say is ki z complex number jo hoga uska distance 1 by 2 se and iska distance 2 by 3 se, inko jab add karenge, yes there is 2 and 3, theek hai, us pe main aaunga, 2 and 3 likha hua hai, but the idea is ki iska इस नंबर से डिस्टेंस एंड z का यहां से डिस्टेंस जो होगा दैट शुड बी मिनिमम. अब तुम ट्रायंगल इनइक्वालिटी से सोचो, आई थिंक मैंने ट्रायंगल इनइक्वालिटी यूज किया था ऊपर में भी, कि दिस प्लस दिस शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू दिस साइड, शुड बी ग्रेटर देन, नॉट इक्वल टू, शुड बी ग्रेटर देन. तो ये मिनिमम कब होगा, जब ये z कॉम्प्लेक्स नंबर इस x एक्सिस पे लाई करे, सॉरी रियल एक्सिस पे लाई करेगा. सो फॉर दिस टू बी मिनिमम, फॉर दिस टू बी मिनिमम, ठीक है, आई कैन से दैट z should lie बिटवीन दीज टू कॉम्प्लेक्स नंबर्स. ये 1 बाय 2 के लेफ्ट में भी नहीं जा सकता z, और 2 बाय 3 के राइट में भी नहीं जा सकता, मिनिमम नहीं मिलेगा. सो z should lie बिटवीन 1 बाय 2 कॉमा 0 एंड 2 बाय 3 कॉमा 0, ठीक है. So now what we can say is, चलो मैं यहाँ पे ये लिख देता हूँ कि this represents modulus of z1 minus 1 by 2 and this represents modulus of z minus 2 by 3. So हमें ये समझ में आ गया कि for this to be minimum, z should lie between 1 by 2 comma 0 and 2 by 3 comma 0 and specifically it should be, that is z अगर इस real axis पे lie कर रहा है, z should be equal to 2 by 3. In that case, I would get the minimum value. You can think कि z अगर इस line पे lie करेगा, जब z इस point पे आ जाएगा, then only this expression will be minimum. तो अगर z equal to 2 by 3 substitute करोगे, तो this is 2 into 2 by 3 minus 1 by 2. Plus ये तो 0 हो जाएगा. ठीक है? So this implies 2 into 1 by 6, which is equals to 1 by 3. So यहाँ से भी ये answer आएगा. So this is also the way we can understand this. चलो, next question. Which is question number 32 says modulus of z is equals to 1 and omega is equals to z minus 1 upon z plus 1, then real part of z omega, sorry, so modulus of z is equals to 1, to isko likh lete omega, sorry, z minus 1 upon z plus 1, ठीक है. सो आई नो दैट किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर का रियल पार्ट किस तरह से लिखा जाता है. रियल पार्ट ऑफ एनी कॉम्प्लेक्स नंबर z कैन बी रिटन एज इक्वल टू z प्लस z कॉन्जुगेट बाय 2, राइट. दिस इज द वे वी कैन राइट रियल पार्ट ऑफ एनी कॉम्प्लेक्स नंबर z. सो यूजिंग दैट, ठीक है, आई कैन से दैट रियल पार्ट ऑफ ओमेगा दिस विल बी इक्वल z, मतलब यहां पे हो जाएगा ये ओमेगा प्लस ओमेगा कॉन्जुगेट लिख लेते इसको, दिस इज ओमेगा प्लस ओमेगा कॉन्जुगेट बाय 2, सो दिस इज इक्वल टू z माइनस 1 अपॉन z प्लस 1 प्लस इसका कॉन्जुगेट. सो यहां से इसका कॉन्जुगेट कैलकुलेट करेंगे तो दैट हैज टू बी z माइनस 1 अपॉन इसका कॉन्जुगेट अपॉन z प्लस 1 इसका कॉन्जुगेट, दैट इज इक्वल टू z कॉन्जुगेट माइनस 1 अपॉन z कॉन्जुगेट प्लस 1, ठीक है. एंड सिंस z मॉडुलस ऑफ z इज इक्वल टू 1, वी नो दैट z इनटू z कॉन्जुगेट इज इक्वल टू मॉडुलस ऑफ z का स्क्वायर, सो दिस इज इक्वल टू 1. सो z इनटू z कॉन्जुगेट इज इक्वल टू 1, सो दिस इज z कॉन्जुगेट माइनस 1 अपॉन z कॉन्जुगेट प्लस 1 डिवाइडेड बाय 2, तो दिस इज z माइनस 1 अपॉन z प्लस 1. एक काम करो यहाँ पे अभी कि z कॉन्जुगेट को तुम यहाँ से सब्सटीट्यूट करो, z कॉन्जुगेट कैन बी रिटन एज 1 अपॉन z, तो दिस इज 1 बाय z माइनस 1 अपॉन 1 बाय z प्लस 1, तो आई थिंक ये 0 आ जाएगा अभी, डिवाइडेड बाय 2, सो दिस इज z माइनस 1 अपॉन z प्लस 1 प्लस 1 माइनस z अपॉन 1 प्लस z बाय, तो आई थिंक हमें दिख गया कि न्यूमरेटर इज नाउ गोइंग टू बी 0, z माइनस 1 प्लस 1 माइनस z अपॉन 2 टाइम्स ऑफ z प्लस 1, सो दिस कैंसल्स आउट, दिस इज 0, सो दिस इज द आंसर, दैट इज रियल पार्ट ऑफ ओमेगा इज इक्वल टू 0. द
Then question number 33 is a real value of x will satisfy the equation if. Fine. So 3 minus 4 iota into x upon 3 plus 4 iota into x. This is equals to alpha minus iota beta. So this will give me, इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 3 माइनस 4 आयोटा एक्स अपॉन 3 प्लस 4 आयोटा एक्स इंटू 3 प्लस 4 आयोटा एक्स, सॉरी माइनस आएगा नॉट प्लस, कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस अपॉन 3 माइनस 4 आयोटा एक्स. ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करना है. सो न्यूमरेटर में आ जाएगा 9 प्लस 16 एक्स स्क्वायर माइनस 4 3s are 12 into 2, 24 iota x. I think मैंने डायरेक्टली लिखा है, but you can see that. This is alpha minus iota beta. This is also alpha minus iota beta. And यहाँ numerator में, denominator में आ जाएगा 9 and minus 4 x का square is 16 x square, iota square is minus 1, so plus 16 x square. ठीक है? So this implies यहाँ पे इट शुड बी माइनस वन, मतलब 9 माइनस 16 एक्स स्क्वायर, बिकॉज प्लस 4 आयोटा एक्स का होल स्क्वायर, सो आयोटा स्क्वायर इज माइनस 1, तो ये आएगा. सो दिस इज 9 माइनस 16 एक्स स्क्वायर अपॉन 9 प्लस 16 एक्स स्क्वायर देन माइनस 24 एक्स अपॉन 9 प्लस 16 एक्स स्क्वायर इंटू आयोटा. दिस इज इक्वल टू अल्फा माइनस आयोटा बीटा. सो यहाँ से तुम्हें क्या दिख रहा है, दैट अल्फा इज इक्वल टू 9 minus 16 x square upon 9 plus 16 x square and beta is equals to minus 24, not minus, right hand side may be minus hai. So it has to be only 24 x upon 9 plus 16 x square. Now we can directly observe ki alpha square plus beta square 1 aa jayega. Dekh lo tum, alpha square plus beta square karoge to 9 minus 16 x square ka whole square प्लस 24 एक्स स्क्वायर, ठीक है, डिवाइडेड बाय, डिनोमिनेटर तो दोनों का सेम था, 19 प्लस 16 एक्स, 9 प्लस 16 एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर. सो दिस इज इक्वल टू 81 माइनस 144, नहीं 288 आएगा, सॉरी. सो दिस इज 288 एक्स स्क्वायर देन प्लस 144, 256, क्या कर रहा हूँ मैं, दिस इज 256 एक्स टू द पावर ऑफ 4 then plus 24 का square is 576 x square, 576 and 288 exactly double एक दूसरे का, तो this is 19 x square whole square. So 576 x square minus 288 x square करोगे तो you would get plus 288 x square plus 256 x to the power of 4 divided by 9 plus 16 x square का whole square. So न्यूमरेटर में नाउ इट इज रिटन 9 प्लस 16 एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय 9 प्लस 16 एक्स स्क्वायर होल स्क्वायर. सो दिस इज इक्वल टू 1, दिस इज द आंसर, दैट इज अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर इज इक्वल टू 1. देन मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 34. It says let Z1 be a complex number with modulus of Z1 equal to 1, Z2 be any complex number, then modulus of Z1 minus Z2 upon 1 minus Z1 Z2, Z2 का conjugate लिखा हुआ है, इसका modulus पूछा हुआ है. So this is equal to modulus of Z1 minus Z2 upon 1 minus modulus of 1 minus Z1 into Z2 conjugate. Now, given क्या हमें, given is that modulus of Z1 is equals to 1. So, हमें पता है Z1 into Z1 conjugate is equals to modulus of Z1 का square. So, we can write Z1 into Z1 conjugate is equal to 1. ठीक है, this relation we can use. Okay. So, अब हम क्या कर सकते हैं इसको, this we can write as
आई थिंक इसको इस तरह से लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं होनी चाहिए. लेट्स रिमूव दिस. ठीक है, इसे हो जाएगा ये. सो दिस इज जेड वन माइनस जेड टू, ठीक है, अपॉन. तो इस वन को, यहाँ जो वन लिखा हुआ है इसको मैं लिख लेता हूँ जेड वन इंटू जेड वन कॉन्जुगेट, जो यहाँ लिखा था, माइनस जेड वन इंटू जेड टू कॉन्जुगेट. दिस इज इक्वल टू मॉडुलस ऑफ जेड वन माइनस जेड टू अपॉन न्यू. डिनोमीटर में से मैं जेड वन को बाहर ले सकता हूँ, तो दिस इज जेड वन इंटू जेड वन कॉन्जुगेट माइनस जेड टू कॉन्जुगेट. ठीक है, सो दिस इज इक्वल टू दिस विल बी इक्वल टू मॉडुलस ऑफ जेड वन माइनस मॉडुलस ऑफ जेड टू डिवाइडेड बाय मॉडुलस ऑफ जेड वन इंटू मॉडुलस ऑफ जेड वन कॉन्जुगेट माइनस जेड टू कॉन्जुगेट. ठीक है, नाउ इफ यू थिंक ये जो लिखा हुआ है मॉडुलस ऑफ जेड वन माइनस जेड टू, इसका जो मॉडुलस होगा और इसका जो मॉडुलस होगा दैट विल बी इक्वल. ठीक है, देख लो, चलो लिख ही लिया. जेड वन इज इक्वल टू एक्स प्लस आयोटा वाई और जेड, चलो एक्स वन वाई वन ले लिया एंड एक्स टू प्लस आयोटा वाई टू. ठीक है, तो अगर मैंने जेड वन माइनस जेड टू लिखा सो दिस हैज टू बी एक्स वन माइनस एक्स टू, ठीक है, प्लस आयोटा टाइम्स ऑफ वाई वन माइनस वाई टू. अब अगर मैंने लिखा जेड वन कॉन्जुगेट माइनस जेड टू कॉन्जुगेट, सो दिस विल बी इक्वल टू कॉन्जुगेट, मतलब यहाँ से मुझे मिलेगा जेड वन कॉन्जुगेट इज एक्स वन माइनस आयोटा वाई वन और z2 टू कॉन्जुगेट हो जाएगा x2 टू माइनस आयोटा वाई टू. सो दिस विल बी x1 वन माइनस एक्स टू सेम आएगा, देन z1 में क्या आएगा माइनस आयोटा वाई वन एंड z2 में कितना आएगा माइनस आयोटा वाई टू, तो ये माइनस और माइनस प्लस क्रिएट करेगा. सो दिस इज y2 टू माइनस वाई वन इंटू आयोटा. अब तुम दोनों का मॉडुलस लोगे तो सेम ही आएगा, x1 वन माइनस एक्स टू का होल स्क्वायर एंड y1 वन माइनस वाई टू का होल स्क्वायर करो या y2 टू माइनस वाई वन का होल स्क्वायर करो, मॉडुलस इज गोइंग टू बी द सेम. सो दिस इज गेटिंग कैंसल्ड, ऐसा बोल सकता हूँ, एंड वन अपॉन मॉडुलस ऑफ z1. तो दिस इज ऑलरेडी गिवन इन द क्वेश्चन इक्वल टू वन. सो दिस इज माई आंसर. देन नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35. इट सेज इफ z1 z2 आर टू कॉम्प्लेक्स नंबर सच दैट मॉडुलस ऑफ z1 प्लस z2 इज इक्वल टू मॉडुलस ऑफ z1 प्लस मॉडुलस ऑफ z2. सो टू डू दिस क्वेश्चन व्हाट वी कैन डू इज, एक तो डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन आ सकता है, कैसे देखो हमें पता है मॉडुलस ऑफ z1 प्लस मॉडुलस ऑफ z2 इज ग्रेटर देन इक्वल टू मॉडुलस ऑफ z1 प्लस z2. ठीक है, सो यहां क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन में, इक्वलिटी लिखी है. नाउ सो हम बोल सकते हैं इन दिस केस फॉर इक्वलिटी टू होल्ड, फॉर इक्वलिटी टू होल्ड द आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड वन, जेड वन का जो आर्ग्यूमेंट है दैट शुड बी इक्वल टू द आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड टू, तब ये इक्वलिटी होल्ड करेगा, मतलब ये ग्रेटर देन की जगह इक्वल टू आ जाएगा. सो हमें निकालना क्या, आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड वन माइनस आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड टू, तो हम देख सकते हैं दैट विल बी डायरेक्टली इक्वल टू माइनस टाइम्स ऑफ आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड टू, दिस इज इक्वल टू जीरो. सो दिस शुड बी द आंसर, जेड वन प्लस जेड टू इज इक्वल टू मॉडुलस ऑफ जेड वन प्लस मॉडुलस ऑफ जेड टू. ठीक है, इसको अगर दोनों साइड स्क्वेयरिंग कर दिया तो दिस विल बी जेड वन प्लस जेड टू मॉडुलस का स्क्वायर इज इक्वल टू मॉडुलस ऑफ जेड वन प्लस मॉडुलस ऑफ जेड टू होल स्क्वायर. सो वॉट विल दिस गिव मी, दिस विल गिव मी मॉडुलस ऑफ जेड वन स्क्वायर प्लस मॉडुलस ऑफ जेड टू स्क्वायर प्लस जेड वन जेड टू कॉन्जुगेट, ये मिलेगा, देन प्लस जेड टू जेड वन कॉन्जुगेट, दिस इज इक्वल टू मॉडुलस ऑफ जेड वन स्क्वायर प्लस modulus of z2 square plus 2 times of modulus of z1 modulus of z2. ठीक है, सो यहाँ से ये कैंसिल, सो क्या आएगा यहाँ पे z1 z2 conjugate plus
z2 z1 conjugate. This is equals to 2 times of modulus of z1 into modulus of z2. अब क्या करूं कि z1 z2 को कुछ अज्यूम कर लेते हैं. विल से दैट लेट z1 इज cos थीटा 1 प्लस आयोटा साइन थीटा 1. ठीक है. एंड z2 इज, चलो r1 भी लिख लेते हैं, अदरवाइज स्पेसिफिक केस हो जाएगा. सो दिस इज z1 इनटू r1 cos theta 1 into, and this is z2 is equals to r2 into cos theta 2 plus iota sin theta 2. ठीक है. अब तुम इस इक्वेशन में अगर इसको सब्स्टिट्यूट करोगे तो लेट्स ऑब्जर्व क्या मिलेगा तुम्हें. यू कैन सी दैट मिलेगा z1 into z2 conjugate. सो दिस इज r1 into cos theta 1. ठीक है. और यहां से कितना आएगा, cos theta 1 plus iota sin theta 1. ठीक है. देन मल्टीप्लाइड बाय r2 into z2 conjugate which is cos theta 2 minus iota sin theta 2, and then plus z2 is r2 cos theta 2 plus iota sin theta 2. एंड z1 conjugate is r1 लिखना है मुझे यहाँ पे, जस्ट अ मिनट, r1 into cos theta 1 minus iota times of sin theta 1. This is equal to, है ना, ये तो मैंने लेफ्ट हैंड साइड लिखा अभी. This is 2 times of r1 r2. ठीक है. 2 times of r1 r2 cube because modulus of z1 and z2 is nothing but 2 times of r1 r2. ठीक है. Now let's see the left hand side. तो R1 R2 तो मैं common ले लेता हूँ. ठीक है, पूरे इसमें से. Now यहाँ से भी R1 R2 common आ जाएगा और यहाँ से भी आएगा. Now cos theta 1, यहाँ पे theta 2 होना चाहिए था. Yes. So cos theta 1 into cos theta 2 यहाँ से आ जाएगा. Then iota sin theta 1 into minus iota sin theta 2. So this will be iota square is minus 1. तो ये plus 1 हो जाएगा, plus हो जाएगा sin theta 1 into sin theta 2. और imaginary part को देखोगे तो that has to be minus sin theta 2 into cos theta 1. और यहाँ से आ जाएगा, this is getting, चलो लिख ही लिया पूरा, iota, and this is plus iota times of sin theta 1 into cos theta 2 iota. ठीक है, ये तो इस एक्सप्रेशन से आया. देन प्लस यहां पे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, फर्स्ट टर्म दैट हैज टू बी cos theta 2 cos theta 1. ठीक है, ये मल्टीप्लाई हुआ, फिर iota into iota square is minus 1, तो प्लस 1 बनाएगा, एंड दिस इज sin theta 2 into sin theta 1. सो sin theta 2 into sin theta 1. Then यहां से आएगा minus cos theta 2 sin theta 1 into iota, और यहां से आएगा plus iota into sin theta 2 cos theta 1. You can observe this. ठीक है, this is part of calculation. This is equal to 2 times of r1 r2. अब देखो क्या हो रहा है यहां पे, कुछ terms cancel हो जाएंगी, ये और कहाँ गया cos theta 1, हाँ ये cancel, sin theta 1 cos theta 2 ये cancel. ठीक है. अच्छा, इस r1 और r2 को भी उड़ा देते हैं यहाँ से. so this implies cos theta 1 cos theta 2 plus ये, and this is 2 times, so this is 2 times of cos theta 1 cos theta 2 plus sin theta 1 sin theta 2. ठीक है, this is equal to 2. तो 2 से 2 गया, एंड ये क्या लिखा हुआ है, cos of theta 1 minus theta 2, this is equal to 0. तो this implies, sorry, this is equal to 1, not 0, my mistake, this is 1. So this implies theta 1 minus theta 2 should be equal to 0, which implies theta 1 equal to theta 2. तो theta 1 theta 2 equal हो गए, तो argument of z1 minus argument of z2 should be equal to 0. This is my answer. At the
थिंक ये बेटर एक्सप्लेनेशन है, डायरेक्टली करने से अच्छा इस तरह से देख सकते हैं उसको। देन क्वेश्चन नंबर 36, इट सेज आर्ग्यूमेंट ऑफ सेड माइनस सॉरी 5 माइनस रूट 3 आयोटा। तो इसका आर्ग्यूमेंट लिखने का मतलब क्या हुआ, वी आर सपोज टू राइट आर्ग्यूमेंट किसके इक्वल हो जाएगा, दैट हैज टू बी इक्वल टू tan inverse of माइनस रूट 3 y बाय x लिखते हैं, माइनस रूट 3 बाय 5 tan इनवर्स ऑफ माइनस रूट 3 बाय 5, सो दिस इज द आंसर। तो डायरेक्टली y बाय x लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 37, आर्ग्यूमेंट एंड मॉडुलस ऑफ 1 प्लस आयोटा अपॉन 1 माइनस आयोटा, इसको सिंप्लीफाई कर दो, 1 प्लस आयोटा से मल्टीप्लाई, 1 प्लस आयोटा से डिवाइड, दिस इज इक्वल टू न्यूमरेटर में आएगा 1 प्लस आयोटा का स्क्वायर 1 प्लस 2 आयोटा प्लस आयोटा स्क्वायर डिवाइडेड बाय 1 माइनस आयोटा स्क्वायर, दिस इज इक्वल टू 2 आयोटा बिकॉज 1 माइनस 1 इज 0 डिवाइडेड बाय 2, सो दिस इज इक्वल टू आयोटा। तो आयोटा का आर्ग्यूमेंट कितना हुआ, पाई बाय 2, सो आर्ग्यूमेंट ऑफ दिस 1 प्लस आयोटा अपॉन 1 माइनस आयोटा विच इज नथिंग बट इक्वल टू आयोटा, आयोटा का आर्ग्यूमेंट इज पाई बाय 2, तो पाई बाय 2 आ गया एंड मॉडुलस इज 1 एंड मॉडुलस ऑफ सो मॉडुलस ऑफ 1 प्लस आयोटा अपॉन 1 माइनस आयोटा दिस इज इक्वल टू 1 बिकॉज आयोटा के इक्वल आ गया, सो दिस इज माई आंसर। सो लेट्स गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन विच इज 38, क्वेश्चन नंबर 38 को देखेंगे अभी। सो क्वेश्चन 38 सेज इफ z इज इक्वल टू 1 माइनस आयोटा रूट 3 अपॉन 1 प्लस आयोटा रूट 3 देन आर्ग्यूमेंट ऑफ z, सो लेट सिंप्लीफाई दिस फर्स्ट, ठीक है। सो इसको हम लिख सकते हैं, अगर आर्ग्यूमेंट ऑफ z लिखना है दैट इज इक्विवेलेंट ऑफ राइटिंग आर्ग्यूमेंट ऑफ 1 माइनस रूट 3 आयोटा, राइट, यूजिंग द प्रॉपर्टी 1 माइनस आयोटा रूट 3। तुम इसको सिंप्लीफाई करके कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई डिवाइड करके भी कर सकते हो, बट यूजिंग दिस प्रॉपर्टी ऑल्सो वी कैन डू दिस, ठीक है। नाउ आर्ग्यूमेंट ऑफ 1 माइनस रूट 3 आयोटा, आई थिंक दैट शुड बी इक्वल टू tan inverse of माइनस रूट 3 एंड दिस इज माइनस tan इनवर्स ऑफ रूट 3, राइट, ठीक है। y बाय x तो माइनस रूट 3 अपॉन 1, नाउ tan इनवर्स ऑफ माइनस रूट 3 सो दिस वुड बी इक्वल टू, ये कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा, इफ यू सी दिस, दिस इज लाइंग इन द फोर्थ क्वाड्रेंट दैट इज 1 कॉमा माइनस रूट 3, सो इसका जो आर्ग्यूमेंट है दैट विल बी दिस विच इज इक्वल टू 300 डिग्रीज, सो दिस इज 300 माइनस ये कितना हुआ है 60 डिग्री, सो दिस इज इक्वल टू 240 डिग्री, दिस इज द आंसर। देन नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 39 सेज इफ आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड इज इक्वल टू थीटा देन आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड कॉन्जुगेट, वेरी इजी, आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड इज इक्वल टू थीटा, तो जेड और जेड कॉन्जुगेट का मतलब क्या होता है, इफ दिस इज अ जेड कॉम्प्लेक्स नंबर तो जेड कॉन्जुगेट इज नथिंग बट इमेज इन दिस रियल एक्सेस, तो दिस हैज टू बी जेड कॉन्जुगेट, तो अगर ये थीटा है तो दिस एंगल विल बी हाउ मच, ये कितना हो जाएगा, ये थीटा इस डायरेक्शन में, सो दैट इज नथिंग बट इक्वल टू, ये हो जाएगा माइनस थीटा सिंस इट इज इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, सो वी कैन से दैट देयरफॉर आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड कॉन्जुगेट दिस इज इक्वल टू माइनस थीटा, दिस इज द आंसर। देन क्वेश्चन 40, क्वेश्चन नंबर 40 सेज जेड बी अ प्योरली इमेजिनरी नंबर सच दैट इमेजिनरी पार्ट ऑफ जेड इज ग्रेटर देन जीरो देन आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड इज, तो फर्स्ट थिंग इट सेज इज इमेजिनरी पार्ट प्योरली इमेजिनरी है और इमेजिनरी पार्ट इज ग्रेटर देन जीरो, ठीक है। तो इफ यू ऑब्जर्व दिस इन कॉम्प्लेक्स प्लेन क्या हो रहा है कि ये इमेजिनरी एक्सेस दिस इज रियल एक्सेस, तो ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर है दिस इज ऑन द कम्प्लीटली इमेजिनरी मतलब इस एक्सेस पे लाई करेगा
एंड इमेजिनरी पार्ट इज जीरो, तो इसका मतलब ये कॉम्प्लेक्स नंबर अबव ओरिजिन लाई करेगा इस लाइन पे. तो इसका आर्ग्यूमेंट कितना है, पाई बाई टू, दैट इज 90 डिग्री. सो आई कैन से देयरफॉर आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड इज इक्वल टू पाई बाई टू. देन क्वेश्चन नंबर 41, इफ जेड इज प्योरली रियल नंबर सच दैट रियल पार्ट ऑफ जेड इज जीरो, प्योरली रियल अभी, ठीक है. सो दिस इज ऑल्सो वेरी इजी, ये रियल पार्ट, दिस इज इमेजिनरी पार्ट. नाउ इट इज अ प्योरली रियल नंबर, तो इस हॉरिजॉन्टल लाइन पे लाई करेगा एंड द रियल पार्ट इज लेस देन जीरो, मतलब इट इज लाइंग ऑन दिस लेफ्ट हैंड साइड ऑफ ओरिजिन आई कैन से. तो इसका आर्ग्यूमेंट कितना हो जाएगा, दिस विल बी द आर्ग्यूमेंट, दैट इज नथिंग बट पाई. सो आई कैन से आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड इन दिस केस इज इक्वल टू पाई. फिगर से समझोगे तो समझ में आएगा. देन क्वेश्चन नंबर 42 सेज लेट जेड बी अ कॉम्प्लेक्स नंबर, देन द एंगल बिटवीन जेड एंड माइनस आयोटा जेड. फाइन, तो जेड कॉम्प्लेक्स नंबर दे रखा है हमें, लेट से दिस इज द कॉम्प्लेक्स नंबर जेड, ठीक है. अब अगर इसको मैंने आयोटा से मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या होगा, दिस विल बी रोटेटेड. माइनस आयोटा से मल्टीप्लाई करने से कहाँ रोटेट हो जाएगा ये, दिस विल बी रोटेटेड. मान लेते कि दिस इज जेड, ठीक है, और माइनस आयोटा से रोटेट करने पे ये इधर चले जाएगा, ठीक है. ये आयोटा इंटू जेड, सॉरी दिस हैज टू बी जेड, ठीक है. एंड दिस एंगल विल बी वॉट वी आर सपोज टू कैलकुलेट, तो आई थिंक दिस शुड बी इक्वल टू 90 डिग्री इन दी दिस डायरेक्शन. चलो इसको देख लेते अभी कि जेड मान लेते हैं एक्स प्लस आयोटा वाई, ठीक है. तो आयोटा इंटू जेड कितना हो जाएगा, माइनस आयोटा इंटू जेड, माइनस आयोटा इंटू एक्स प्लस आयोटा वाई. सो दिस इज इक्वल टू माइनस आयोटा एक्स एंड माइनस आयोटा स्क्वायर इंटू वाई. सो दिस इज नथिंग बट आयोटा स्क्वायर इज माइनस वन, तो इसको लिख सकते वाई माइनस आयोटा एक्स, ठीक है, y माइनस आयोटा एक्स. अब तुम इसको ऑब्जर्व करो जो मैं यहाँ एक्सप्लेन कर रहा था, टेक दिस, कि दिस इज द कॉम्प्लेक्स नंबर z विच इज x कॉमा वाई. माइनस आयोटा इंटू जेड कौन सा कॉम्प्लेक्स नंबर मिला है, y, बट विथ द रियल पार्ट इज y, ठीक है. तो रियल पार्ट y हो गया एंड द इमेजिनरी पार्ट इज माइनस टाइम्स ऑफ आयोटा एक्स, तो दैट विल बी समवेयर ओवर हियर, ठीक है. दिस इज माइनस आयोटा इंटू जेड विच इज नथिंग बट वाई कॉमा माइनस एक्स, ठीक है. ये अब तुम इस एंगल को कैलकुलेट करना है, तो तुम इसको देखो, ये थीटा है मान लेते, दिस इज थीटा वन लेट से, ठीक है. सो यहाँ से तुम्हें दिख रहा है थीटा इज इक्वल टू टैन इनवर्स ऑफ वन, सॉरी वाई बाय एक्स. एंड यहाँ से दिख रहा है तुम्हें थीटा वन इज इक्वल टू टैन इनवर्स ऑफ, ये कितना आ जाएगा वाई, सॉरी माइनस एक्स अपॉन वाई, ठीक है. तो थीटा वन प्लस थीटा टू तुम्हें कैलकुलेट करना है. एक्चुअली इतना डिफिकल्ट है नहीं, बिकॉज एंगल बिटवीन वेक्टर्स पूछा है जेड एंड माइनस आयोटा जेड. तो तुम किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर को माइनस आयोटा से मल्टीप्लाई करोगे तो जो दूसरा कॉम्प्लेक्स नंबर आएगा दैट विल बी एट 90 डिग्री विद द फर्स्ट वन, ठीक है. सो थीटा वन प्लस थीटा टू इज टैन इनवर्स ऑफ वाई बाय एक्स प्लस टैन इनवर्स ऑफ माइनस एक्स बाय वाई. अच्छा, अब तुम्हें टैन इनवर्स एक्स प्लस टैन इनवर्स वाई का फॉर्मूला नहीं पता. सो आई थिंक इसको इस तरह से लिखने से अच्छा तुम डायरेक्टली देख सकते हो कि आर्ग्यूमेंट कितना हो गया. आर्ग्यूमेंट ऑफ दिस कॉम्प्लेक्स नंबर जेड मल्टीप्लाइड बाय आर्ग्यूमेंट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर माइनस आयोटा जेड, दिस इज इक्वल टू माइनस वन, दिख रहा है तुम्हें, वाई बाय एक्स आर्ग्यूमेंट एंड माइनस एक्स बाय वाई आर्ग्यूमेंट. सो माइनस वन है, सो इसका मतलब एंगल कितना हो गया, पाई बाय टू. एंड ये एंगल इस डायरेक्शन में मेजर करेंगे, सो वैक्टर्स के बीच का एंगल पूछा हुआ है, दीज आर दी टू वैक्टर्स, सो दैट इज माइनस पाई बाई टू, ठीक है. इस वैक्टर से मैं यहाँ इस वैक्टर पर रीच कर रहा हूँ, सो दैट एंगल हैज टू बी माइनस पाई बाय टू, देयरफॉर एंगल इज माइनस पाई बाय टू, दिस इज द आंसर.
So moving on to the next question. Next question is question number 43. It says that modulus of z1 is equals to modulus of z2. And next is amplitude of z1 is, sorry, plus amplitude of z2 is equal to 0. Okay, so yahan se main likh sakta hu, amplitude of z1 is equals to minus times of amplitude of z2. Theek hai? If you observe this on complex number, complex plane, sorry. So, agar ye z1 le liya maine, theek hai? Z1 aur z2 ka conjugate, z1 and z2 ka modulus is same, theek hai? So, if this is amplitude of z1, to amplitude of z2 kitna hoga? Minus times of it, theek hai? So, z2 will be somewhere over here. Minus times ho gaya, exactly. Minus times ka matlab ye ho gaya. Agar ye theta hai, to this is minus theta. अब तुम देख सकते हो कि मॉड्यूलस इक्वल है तो ये एक दूसरे के कॉन्जुगेट हो जाएंगे. दिस हैज टू बी कॉन्जुगेट ऑफ ईच अदर. सो आई कैन राइट देयरफॉर z1 इज इक्वल्स टू z2 कॉन्जुगेट और आई कैन से दैट z2 इज इक्वल्स टू z1 कॉन्जुगेट. इस ऑप्शन होना चाहिए. यस, z1 कॉन्जुगेट इज इक्वल्स टू z2. सो दिस इज माय आंसर. देन क्वेश्चन नंबर 44 सेज modulus of, so modulus of z1 plus modulus of z2 is equals to modulus of z1 plus modulus of z2. ठीक है. So is possible only if, I think this is similar. ये हमने अभी एक question किया था and that was question number 35. Similar to question number 35. तो वहां पे हमने क्या प्रूव किया था दैट आर्ग्यूमेंट ऑफ z1 एंड आर्ग्यूमेंट ऑफ z2 आर इक्वल. तो मैं डायरेक्टली लिख लेता हूँ आर्ग्यूमेंट ऑफ z1. दिस इज पॉसिबल ओनली व्हेन आर्ग्यूमेंट ऑफ z1 इज इक्वल टू आर्ग्यूमेंट ऑफ z2. ठीक है. सो दिस शुड बी दी आंसर. ठीक है. वहां मैंने लिखा था कि इसको पॉसिबल होने के लिए z1 शुड बी इक्वल टू z2. सो डोंट गेट कन्फ्यूज कि उनका मॉड्यूलस डिफरेंट हो सकता है. ठीक है. ये z1 मान सकते हैं तो दिस कैन बी z. ये z1 और ये z2 हो सकता है बट आर्ग्यूमेंट इज इक्वल. आर्ग्यूमेंट तो यही होगा. दिस इज द थीटा आर्ग्यूमेंट. देन क्वेश्चन नंबर 45 इट सेज एम्पलीट्यूड ऑफ 1 माइनस आयोटा अपॉन 1 प्लस आयोटा. सो एम्पलीट्यूड पूछा हुआ है 1 माइनस आयोटा अपॉन 1 प्लस आयोटा. सो दिस इज इक्वल टू, इसको सिंप्लीफाई कर लो, into 1 minus iota upon 1 minus iota. So this is equals to 1 minus iota ka square upon 1 minus iota square, which is equal to 1 minus 2 iota plus iota square upon 2. So this is equals to minus iota. Now amplitude of minus iota, minus iota matlab on the complex plane it is lying here on this below axis. So iska amplitude kitna ho jayega? Minus pi by 2. ठीक है. ये एम्पलीट्यूड है माइनस पाई बाय 2. ठीक है. सो आई कैन से देयरफॉर एम्पलीट्यूड ऑफ 1 माइनस आयोटा अपॉन 1 प्लस आयोटा दिस इज इक्वल टू माइनस पाई बाय 2. दिस इज द आंसर. एम्पलीट्यूड लाइज ऑलवेज फ्रॉम 0 टू माइनस पाई टू पाई. एम्पलीट्यूड हमेशा लाइज फ्रॉम माइनस पाई टू पाई. सो माइनस पाई बाय टू इज द आंसर.